السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. محترم سامعين، ديني ملي بايو، خواتین اسلام، جن حالات سے آج ہم اور آپ دوچار ہیں، ان حالات میں ہماری کیا ذمہ داری بنتی ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے، اس کا جاننا ایک مسلمان کے لیے انتہائی ضروری ہے. آج جو حالات ہیں اور عالمی حیثیت سے جس دور سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں، یہ کسی پر مخفی نہیں ہے. ہر طرف افراتفری ہے، ہر طرف بے چینی پائی جا رہی ہے اور پوری انسانیت پریشانی کا شکار ہے. ان حالات میں ہماری کچھ ذمہ داریاں بنتی ہیں. ایک طرف جہاں بیماری نے اپنے پنجے گاڑ دیے ہیں اور تیزی کے ساتھ لوگ اس کا شکار ہو رہے ہیں، تو دوسری طرف بریک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے بہت سے افراد اس سے متاثر ہیں اور پریشانیوں میں مبتلا ہو گئے. گھروں سے نکلنا ممکن نہیں رہا اور اس طریقے سے مختلف پریشانیاں لوگوں کو لاحق ہیں، جو کسی پر مخفی نہیں ہے. ان حالات میں بحیثیت ایک مسلمان کے ہماری کیا ذمہ داری بنتی؟ تو اس سلسلے میں ذمہ داریاں تو بہت سی ہیں، لیکن میں آج کی اس ملاقات میں چند اپنی ذمہ داریوں کا ذکر کروں گا جو ایک مسلمان کو نبھانا ہے اور اس کی طرف توجہ دینی ہے. حالات سب پر آیا ہیں، اس کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جس طریقے سے اجتماعی، اقتصادی، معاشی اور معاشرتی حیثیت سے بے چینی کا لوگ شکار ہیں، وہ بیان کی ضرورت نہیں ہے. آئیے ہم دیکھیں ان حالات میں بحیثیت مسلمان کے ہماری کیا ذمہ داری بنتی. پہلی چیز، ان حالات میں ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم قضا و قدر پر اپنا ایمان مضبوط کر لیں. قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا هو مولانا وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون. کہیے کہ ہمیں جو کچھ مصیبت لاحق ہوئی ہے وہ اللہ رب العالمین نے ہمارے قضا و قدر میں لکھ رکھا ہے، وہی ہمارا کارساز ہے اور اسی پر، اللہ ہی پر ہمارا توکل ہے اور اللہ ہی پر ہم مومنوں کو توکل کرنا چاہیے. تو یہاں پر اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو توجہ دلائی کہ جب بھی حالات ناسازگار ہوں، پریشانیوں کا سامنا ہو، مشکلات کی بارش ہو،
तीन हालात में हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम कजा और कदर पर अपनी ईमान को मजबूत करें और ये यकीन कर लें कि वही होगा जो अल्लाह तबारक तआला ने हमारी किस्मत में लिखा है। चुनांचे ऐसी सूरत में हमारी जिम्मेदारी बनती है जो अल्लाह तबारक तआला ने सूरह अल हदीद के अंदर फरमाया है कि मा असाब मिन मुसीबत फिल अर्द वला फी अनफुसकुम इल्ला फी किताब मिन क़ब्ल अन नबरा इन ज़ालिका अल्लाह यसीर लकै ला तअसू वला मा फातकुम वला तफ़रहू बिमा आताकुम वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ल मुख्तालिन फ़ख़ूर। कि तुमको जमीन में याद रखना चाहिए जो मुसीबत भी पूरे जमीन में पहुंचती है पैदा होती है और तुम्हारी जानों में भी, मगर वो इसको अल्लाह ताला फरमाता है पैदा करने से पहले हम जो है उसको किताब में लिख चुके हैं और ये अल्लाह रब्बुल आलमीन पर बड़ा आसान है। मकसद क्या है, इसका फायदा क्या है, लेकिन इला तासो वला मा फातु जो तुम्हें ना मिले जो चीज तुमसे फौत हो जाए उस पर रंजीदा ना हो और जो तुम्हें हासिल हो जाए उस पर इतराओ नहीं। वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ल मुख्तालिन फखूर अल्लाह ताला फख्र गुरूर करने वाला शेखी बघारने वाले को अल्लाह तबारक ताला पसंद नहीं किया करता है। तो यहाँ पर अल्लाह तबारक ताला ने वाजे कर दिया कि कदर कजा और कदर पर ईमान का बुनियादी फायदा ये है कि इंसान को अगर कोई चीज नहीं मिलती, कोई मुसीबत आती है, किसी परेशानी का सामना है, तो वह रंजीदा नहीं होता, परेशानी से दो चार नहीं होता और जब कोई नेमत उसको मिल जाती है तो फिर वो इतराता नहीं। तो इन हालात में हमें परेशान नहीं होना चाहिए, रंजीदा नहीं होना चाहिए। अल्लाह ने जिस हालत में हमें रखा है वो हालत हमारे लिए बेहतर, उस पर हमें अल्लाह से राजी होना चाहिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करना चाहिए कि हालात इससे भी बुरे हो सकते थे लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने हमें फिर भी अच्छी हालत में रखा है। चुनांचे कजा और कदर का फायदा ये होता है कि इंसान को इत्मीनान कल्ब नसीब होता है, वो हैरान और परेशान नहीं होता है और उसे नफसियाती बीमारी लायक नहीं होती, टेंशन का वो शिकार नहीं होता बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन पर उसका पूरा एतमाद और भरोसा होता है और जब उसे कोई मुसीबत आती है तो सब्र का सहारा लेता है और जब कोई नेमत मिलती है तो शुक्र रब्बुल आलमीन का अदा करता है और इस तरह हर हालत में उसको खैर हासिल होती है। इसी तरीके से कजा व कदर का फायदा यह होता है कि नाउम्मीदी मायूसी का एक इंसान शिकार नहीं होता बल्कि इंसान असबाब को अख्तियार करता है और खैर के तमाम रास्तों को पहुंचने की और उसको अख्तियार करने की कोशिश करता है और जब मकसद नहीं हासिल होता, कामयाबी नहीं मिलती है तो कहता कद्दर अल्लाह मा शाअ फअल, अल्लाह ने जो मुकद्दर किया था वो हुआ और इस तरीके से उसकी मायूसी खत्म होती है और अल्लाह रब्बुल आलमीन आकमुल हाकमीन पर उसका एतमाद दुबला होता है, उसके यकीन में इजाफा होता है और वो जानता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए जो लिख रखा है वही होगा, उसका के उसके जो है खिलाफ नहीं हो सकता और इस हदीस पर उसका यकीन और ईमान बढ़ जाता है कि लो अन अल उम्मत इज्तमाउ अल इज्तमाउ ला यनफउक बिशै ला यनफउक इल्ला मा कतब अल्लाह लक, कि पूरे लोग मिलकर तुझे फायदा पहुंचाना चाहें तो फायदा नहीं पहुंचा सकते, वही होगा जो अल्लाह ने किस्मत में लिखा है और तमाम लोग मिलकर
तुझे नुकसान पहुंचाना चाहें तो नहीं पहुंचा सकते, वही होगा जो अल्लाह ने तेरी किस्मत में लिख रखा है। और इस तरह बंदा असबाब को अख्तियार करता है। कजा और कदर का फायदा ये कि बंदा असबाब को तर्क नहीं करता बल्कि वो असबाब को अख्तियार करता है जो असबाब अल्लाह ताला ने उसके लिए मशरू करार दिए हैं हालात से निपटने के लिए, और बुजदली का शिकार नहीं होता, मायूसी का शिकार होकर बैठता नहीं बल्कि वो आगे बढ़ने की कोशिश करता है अल्लाह पर तवक्कुल करते हुए, क्योंकि वो जानता है कि अल्लाह ताला ने कजा कदर को असबाब के साथ लिखा है। जो असबाब हैं वो भी कजा कदर में अल्लाह ताला ने लिख दिए हैं। इसीलिए जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया था फफीम अल अमल, जब कजा कदर मुकर्रर है तकदीर लिखी हुई है तो अमल क्यों करें, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इन अहले जन्नत ييسرون لعمل اهل الجنه وان اهل النار ييسرون لعمل اهل النار, जिनको जन्नत में जाना है वो जन्नतियों वाला अमल उनके लिए आसान किया जाता है और जन्नतियों के आमाल वो बजा लाते हैं, और जो लोगों को जहन्नम में जाना है वो लोग के लिए जहन्नम के आमाल आसान होते हैं और वो उसमें लग जाते हैं। तो जो है इस तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने ये तवज्जो दिलाई कि कजा और कद्र का मतलब असबाब को तर्क करके अमल को छोड़कर बैठना नहीं बल्कि असबाब को अख्तियार करते हुए अमल में आगे बढ़ना है, और यही रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और सहाबे इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की सुन्नत रही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खंदक खुदवाई गज़वे अहज़ाब में, और जंगों में आप ज़रह पहनते थे, और इसी तरीके से दवा इलाज खुद किया और दवा इलाज करने का हुक्म भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है। और इसीलिए जब हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शाम पहुंचे और वहां ताऊन की बीमारी फैली हुई थी तो वहां सहाबा से मशवरा किया, और जब उनके सामने वो हदीस आई रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब बयान किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तालीम दी है कि जब किसी बस्ती में ताऊन की बीमारी फैल जाए तो वहां दाखिल ना हो और जो लोग वहां हों वहां से फरार अख्तियार न करें। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वहां से वापस हुए, और जब उबैदा बिन जर्रा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि अतफिर मिन क़द्रिल्लाह या अमीर अल-मोमिनीन, ऐ अमीर अल-मोमिनीन क्या आप अल्लाह की तकदीर से भाग रहे हैं, तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया था नफिर मिन क़द्रिल्लाह इला क़द्रिल्लाह, अल्लाह की तकदीर से अल्लाह की तकदीर ही की तरफ से हम फरार अख्तियार कर रहे हैं, कहीं भी अल्लाह की तकदीर से बाहर इंसान नहीं जा सकता है। तो इस तरीके से कजा और कदर का ईमान इंसान को अमल की दावत देता है, असबाब को अख्तियार करने की दावत देता है, और अपनी कुव्वतों और सलाहियतों को इस्तेमाल करने की दावत देता है। इसीलिए सहाबे इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने कजा और कदर पर जब ईमान लाए तो उन्होंने 50 साल की कलील मुद्दत के अंदर जो है 50 साल की कलील मुद्दत, निस्फ सदी की कलील मुद्दत के अंदर उन्होंने आधी दुनिया फतेह कर ली थी, आधी दुनिया निस्फ सदी में फतेह कर ली थी। तो कजा और कदर का दर्स इससे हमें पढ़ना चाहिए, इस मुसीबत से और इन हालात से, और फिर असबाब को अख्तियार करते हुए हम सबको आगे बढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। इसी तरीके से हमारी जिम्मेदारी यह है कि इन हालात में हम अपने आमाल पर नजर सानी करें और अल्लाह की तरफ रुजू। चांश अल्लाह ताला के साथ सूरह अश्शूरा के अंदर उमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम वयअफू अन कसीर, कि तुम्हें जो भी मुसीबत पहुंचती है वो तुम्हारी कमाई है, तुम्हारे हाथों की तुम्हारी बदअमालियां हैं, और बहुत से गुनाहों को तुम्हारे मासियत के कामों को अल्लाह तबारक व तआला माफ कर देता है, दरगुजर करता है। इसी तरीके से जब
गज़वे उहद के अंदर मुसलमानों को फतेह के बाद शिकस्त का सामना करना पड़ा, तो उस वक्त अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया अवलम्मा असाबतकुम मुसीबा قد اصبتم مثليها قلتم ان هذا قل هو من عند انفسكم ان الله على كل شيء قدير. कि जब फतेह के बाद शिकस्त का सामना करना पड़ा और सहाबे किराम के अंदर भगदड़ मची और फिर जो है 70 सहाबे किराम शहीद हुए, तो उस मौके पर लोगों ने कहा था अन्ना ये कैसे हो गया, ये फतेह शिकस्त में कैसे तब्दील हो गई, तो अल्लाह ताला ने कहा था कुल हुआ मिन इंद अनफुसिकुम, कहा ये तुम्हारी तरफ से तुम्हारी कोताही का ये नतीजा है. इन अल्लाह अला कुल शैइन कदीर, यकीन अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर. तो ऐसे मौके पर हमें अपने आमाल का जायजा लेना चाहिए कि हमसे कहाँ कोताही हो रही है, कहाँ गुनाह हो रहे हैं, कहाँ कहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन की हम मुखालफत करते हैं. चुनांचे जो है ये सोच करके अपनी इस्लाह की कोशिश करनी चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ रुजू होना चाहिए. चुनांचे अल्लाह तआला फरमा रहा मा कान अल्लाह मुअज़्ज़िबुहुम वहुम यस्तग़फिरून, अल्लाह तबारक व तआला अगर लोग इस्तग़फार करें तो अल्लाह तबारक व तआला अज़ाब में मुब्तला नहीं करता. तो इन हालात में मेरे भाई हमें चाहिए कि अपने माजी पर नजर डालें और आइंदा पर जो है के लिए उन गलतियों को का दोबारा इयादा न करें और बुराइयों को गुनाहों को जो है बिल्कुल छोड़ दें. चुनांचे जो है नुमान बिन मशीर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने दमिश्क हमस की मस्जिद में तकरीर करते हुए हजरत नुमान बिन मशीर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा था अला इन अल हलकत कुल अल हलक अन तअमल अस सय्यात फी ज़मान अल बला, कि हलाकत सबसे बड़ी हलाकत और तबाही ये है कि बला और मुसीबत के वक्त इंसान बुराइयों का इर्तिकाब करे. अब आज जबकि हम बला में घिरे हुए हैं, अब ऐसे वक्त में भी अगर हमसे गुनाह नहीं छूटते, बुराइयां नहीं छूटती, तो हम जैसा बर्बाद कोई नहीं मेरे भाइयों. इन हालात में हमें चाहिए कि हम गुनाहों को छोड़ें, मासियत के कामों को छोड़ें. इन हालात में भी, बला में भी, मुसीबत में भी, अगर अल्लाह याद नहीं आता, अल्लाह की तरफ हम रुजू नहीं होते, ये सबसे बड़ी तबाही और सबसे बड़ी बला बर्बादी. ये जो मुसीबत आई हुई है, इस मुसीबत से बढ़कर ये मुसीबत और ये हलाकत तो तबाही है कि हम इन हालात में भी गुनाहों में लतपत रहें, मासियत को ना छोड़ें. ये वक्त है कि ऐसे वक्त में हम अपनी इसलाह करें, हमारी ये जिम्मेदारी है, और तमाम छोटे बड़े गुनाहों को तर्क करें, अल्लाह की तरफ रुजू हों, तौबा और इस्तिगफार को लाजिम पकड़ें. इसी तरीके से मेरे भाइयों, तीसरी चीज, तीसरी जिम्मेदारी जो बनती है हमारी इन हालात में, कि हम खाली वक्त को जाया न करें. ये अल्लाह का हमारे और ऊपर इनाम है कि अल्लाह ताला ने जहां ये मुसीबत हम पर नाजिल की और जहां ये हालात पैदा हुए, वहीं पर अल्लाह ताला ने वक्त की नेमत से हमें नवाजा. वक्त की कदर कीजिए. ये खाली औकात जो मिले हैं, जो हम घरों में बैठा दिए गए हैं, ये भी अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत है, ये बहुत बड़ी दौलत है. ये खाली वक्त, इसको काम में लाने की जरूरत है. चुनांचे इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अनहों की रवायत है मुस्तदरक हाकिम और बैहकी वगैरह की कि इग्तनिम खमसन कबल खमसन शबाबक कबल हरमिक व सेहतक कबल सक़मिक व गिनाक कबल फ़क़्रिक व फराग़क कबल शुग़लिक व हयातक कबल मौतिक. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए पांच नेमतों को, पांच चीजों को, पांच चीजों से पहले गनीमत जान लो, अपनी जवानी को अपने बुढ़ापे से पहले, अपनी सेहत को अपनी बीमारी से पहले, अपनी मालदारी को अपनी मोहताजी से पहले, अपनी खाली औकात को अपनी मशगूलियत से पहले, अपनी जिंदगी को अपनी मौत से पहले. तो ये खाली औकात जो मिले हुए हैं इस वक्त, घरों में हम बैठा दिए गए हैं,
ये बहुत बड़ी नेमत है, ये बहुत बड़ी नेमत है, इसको काम में लाने की। लेकिन अफसोस है कि वक्त हम जाया कर रहे हैं फेसबुक और व्हाट्सएप, रात दिन बस उसी के चक्कर में रहते हैं, कहां कितने लोग मरे, कितने मरीज आए, कितने गए, और उसी में सारा वक्त हमारा जाया होता है, खेल कूद में, तमाशाबीनी में, चुटकुले सुनने और सुनाने में। ये बहुत बड़ी हमारी जो है नामुरादी है मेरे भाइयों कि इन हालात में हम अपने वक्त को जाया करें। वक्त ये बहुत कीमती दौलत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, बुखारी और मुस्लिम के मुत्तफ़क़ अलैह रवायत है, निअमतानी मगबूनुन फीहिमा कसीरुन मिनन नास अस्सेहत वल फराग। दो नेमतें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को ऐसी दी हैं और अल्लाह देता है जिसमें अक्सर लोग नुकसान और खसारा उठाते हैं, अक्सर लोग इसमें नुकसान उठाते हैं। एक तो सेहत को तंदुरुस्ती और दूसरे खाली औकात, क्योंकि इसको सही काम में नहीं लाते। जब तक सेहत होती है, तंदुरुस्ती होती है, तो बीमारी को याद नहीं करते। हम ये समझते हैं हमेशा ऐसे तमाना और तंदुरुस्त रहेंगे, कभी बीमार नहीं होंगे, बीमारी का तस्वुर नहीं होता, और इस सेहत और तंदुरुस्ती के अय्याम को ऐसे ही जाया कर देते, उसकी कदर को नहीं पहचानते कि सेहत मिली हुई है तब जो है अल्लाह को याद करें जरा। जब बीमार हो जाते हैं, न उठ सकते, न बैठ सकते, न रुकू कर सकते, न सजदा कर सकते, तब कराते हैं, तब चिल्लाते हैं, कोई फायदा नहीं मेरे भाई। जब सेहत का वक्त मिला हुआ है तो उसको गनीमत जानिए, ये बहुत बड़ी दौलत है। तंग दस्ती अगरचे हो गालिब, तंदुरुस्ती हजार नेमत, ये बहुत बड़ी नेमत है, सेहत की नेमत। वल फराग और खाली औकात। आज मेरे भाइयों, अल्लाह ने हमें सेहत दी है, अपने घरों में बैठे हुए हैं, लेकिन हम ये नहीं समझते कि हमें भी बीमारी लाइक होगी, और जो है इस तरीके से इस तंदुरुस्ती की कदर हम नहीं पहचानते। इस तंदुरुस्ती की कदर पहचानिए और ये खाली औकात जो मिले हैं इसको काम में लाइए। अल्लाह ने अच्छा मौका दिया है, खाली वक्त मिला हुआ है, इसके जरिए से आप बहुत कुछ कर सकते हैं। ड्यूटी के जमाने में सुबह निकलते थे, शाम को घर आते थे, जाते थे, बच्चे सोते रहते थे, आते थे, बच्चे सो जाते थे, न बच्चों के साथ खुशी मना सकते थे, न बीवी को सही वक्त दे सकते थे, न बच्चों की सही तरबियत कर सकते थे, कुछ सिखा पढ़ा सकते थे। अब अल्लाह ताला ने मौका दिया है कि घर में वक्त को काम में लाएं, अल्लाह की इबादत में औकात को गुजारें, जिक्र और अज़कार का एहतमाम करें, कुरान की तिलावत का एहतमाम करें, बच्चों की सही तरबियत करें, रोजाना घर के अंदर हलका कायम करें तालीम का, बच्चों को सिखाएं नमाज रोज़ा, सही अकीदा तौहीद का दर्स पढ़ाएं उन्हें, तौहीद की कोई किताब लेकर उनको सिखाएं कि तौहीद क्या चीज़ है, अल्लाह के हुकूक क्या हैं, और इसी तरह कुरान की तिलावत के लिए वक्त, यानी अपने वक्त को मुनज़्ज़म करें, जो खाली वक्त मिला हुआ है इसको मुनज़्ज़म करें, इसको मुफीद बनाने की कोशिश करें हम, ताकि हमारे लिए मुफीद हो, हमारे बच्चों के लिए, हमारे अहले खाना के लिए ये औकात मुफीद हों, मुताले का शौक पैदा हो, कुछ वक्त कुरान का मुताला, कुछ वक्त सीरत तैयबा का मुताला, कुछ वक्त हदीस के मुताले में गुजारें बच्चों के साथ बैठकर, ताकि हम जो है ये औकात जो है काम में ला सकें। वक्त बहुत कीमती चीज़ है, वक्त बहुत कीमती चीज़ है, और ये गुजरा हुआ वक्त फिर वापस नहीं आता, इसके बारे में अल्लाह हमसे सवाल करने वाला है। फराग का कबल शगलिक जो है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने खाली औकात को अपनी मशगूलियत से पहले गनीमत जान लो। ये अच्छा मौका मिला हुआ है वक्त को काम में लाने का, इससे मेरे भाई अपने घर में हमें चाहिए कि हम अपने वक्त को मुनज़्ज़म करके तालीम और तरबियत का दौर शुरू करें, तालीम और तरबियत को खुद सीखें, अपने भी बच्चों को भी सिखाने की कोशिश करें। अल्लाह के फजल से आजकल जो है तालीम आम है, नेट मौजूद है, और इसी तरह व्हाट्सएप फेसबुक पर भी प्रोग्राम चलते रहते हैं, उसको मुफीद जो प्रोग्राम है उससे इस्तिफादा करें, उससे दीन को सीखने की कोशिश करें, अपनी मालूमात में इजाफा करें, और इस तरीके से अपने बच्चों की सही
तरबियत का घर के अंदर इंतजाम करें, घर का माहौल दीनी माहौल बनाने की मेरे भाई हम कोशिश करें मुनज्जम करके। ये वक्त का बहुत बड़ा तकाजा है, ये वक्त की जरूरत है इस वक्त की, और इन हालात में हमें चाहिए कि हम अपने वक्त की कदर व कीमत को पहचाने। चुनांचे हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमा, देखे सलफ के यहाँ वक्त की किस कदर कदर थी। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जो है जब सूरज गुरूब हो जाता है और मेरा दिन गुजर जाता है तो कहते हैं कि सबसे ज्यादा जिस चीज पर मुझे नदामत होती है वो इस पर जो है कि मेरी उम्र कम हो गई लेकिन मेरे अमल में इजाफा नहीं हुआ। एक दिन मेरी उम्र का चला गया लेकिन हम अमल में आगे नहीं बढ़ सके, ये फिक्र थी सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की कि कोई दिन बेकार ना जाने पाए, कोई दिन ऐसा न गुजरे कि हम नेकी में आगे न बढ़ें, आमाले सालेहा में आगे न बढ़ें। उनको इस पर अफसोस होता था, अगर ऐसा वक्त गुजर जाता कि आमाले सालेह में इजाफा नहीं कर पाते तो अफसोस करते थे कि आज का दिन जो है हमारा रायगा चला गया। इस तरह मेरे भाई हम और आप कितना वक्त जाये करते हैं रोजाना, वक्त जाये करते हैं, हमें एहसास नहीं होता, बल्कि वक्त गुजारने के लिए लहु लाइब और दूसरे खेल और तमाशे का इंतखाब करते हैं और अपने शब रोज को उसी खेलो कूद में और लहु लाइब के अंदर खुद गुजारते हैं और बच्चों को भी उन्हीं चीजों में मशगोल रखते हैं। अल्लाह के यहाँ जवाब देना, कुल्लुकुम राइन कुल्लुकुम मसूलुन अन रायतिही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम में से हर एक जिम्मेदार है, हर जिम्मेदार से उसकी मातियतों के बारे में सवाल किया जाएगा कि उसने अपनी जिम्मेदारी अदा की कि अदा नहीं की है, क़यामत के दिन जवाब देना होगा। और रजुल राइन अला अहले बैती वो मसूलुन रायतिही, इंसान अपने घर वालों का अहले खाना का जिम्मेदार बनाया गया है, उसको उसके बारे में पूछा जाएगा, आपसे आपके बच्चों के बारे में बीवी के बारे में घर वालों के बारे में सवाल होगा कि आपने उनको क्या दिया, उनको क्या दिया, उनको क्या सिखाया, दीन की किस कदर तालीम दी उनको, किस कदर उनको दीन बनाने दीनदार बनाने की कोशिश की। ये कयामत के दिन अल्लाह ताला पूछेगा। तो मेरे भाई हमें चाहिए कि अल्लाह ने बेहतरीन मौका दिया है, खाली औकात हमें मिले हुए हैं, ऐसे वक्त में हम इसको काम में वक्त को काम में लाते हुए अपने और अपने बच्चों के मुस्तकबल को दुनिया और आखिरत में संवारने की कोशिश करें। और इसी तरीके से इन हालात में मेरे भाइयों तकाजा है इन हालात का हमसे और आपसे, हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि इन हालात में हम अल्लाह की अजमत को पहचानें और उसकी तौहीद की कदर व कीमत को जानें। अम्मे युजीबुल मुस्तर इज़ा दा ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الارض اله مع الله قليلا ما تذكروا। आज पूरी दुनिया अपनी तमाम कुव्वत और ताकत के बावजूद घुटने टेक चुकी, किसी से कुछ करते धरते नहीं बनती है, सब आजिज, सब लाचार, सब बेकार जो है परेशान हाल हैं, तमाम तरक्कियात के बावजूद कुछ सुझाई नहीं देता है। अल्लाह ने इस तरह अपनी अजमत को वाजे कर दिया, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। उस अजमत को हम पहचाने और उसकी तौहीद को अख्तियार करें। आज कोई बाबा काम नहीं आता, वही पीराने पीर दस्तगीर जिन्हें कहा जाता है, जिनके नारे लगाए जाते थे या गौस अल मदद के, आज वो गौस कहाँ है, कहाँ है, कोई काम नहीं आ रहा। अभी एक इश्तिहार पढ़ने को मिला, एक दरगाह से एक इश्तिहार शाये हुई है, दरगाह वालों ने शाये किया है कि इस वक्त तमाम वसीला खाने बंद हो गए, कोरोना वायरस की वजह से तमाम वसीला खाने बंद हैं, अब यहाँ दरगाहों पर आने की जरूरत नहीं है, अपने घरों में बैठो और अल्लाह से दुआ करो जैसे वहाबी दुआ करते,
उसी तरह तुम दुआ करो। ये वक्त है संभलने का, अल्लाह की तौहीद को समझने का, मेरे भाई बरतने का। अल्लाह ने कहा था लन यखलुकु ज़ुबाबा, लोगों जिनको तुम पुकारते हो, जिनकी दुआएं देते हो, वो एक मक्खी को पैदा करने की ताकत नहीं रखते। सब मिल जाए तब भी नहीं पैदा कर सकते। वही यसलुबुहुम ज़ुबाबु शय्यिन ला यस्तन्क़िज़ु, और अगर मक्खी कोई चीज उचक ले जाए उनके खानों में से तो वो उसको छीन भी नहीं सकते। सब लाचार हैं, सब बेबस हैं। तो ऐसे वक्त में तौहीद का दर्श इंसानियत को पढ़ना चाहिए। ये सब कुछ अल्लाह के हाथ में है, किसी पीर किसी फकीर किसी देवी किसी देवता के हाथ में कुछ नहीं है। अम्मा युजीबुल मुत्तर रहेगा, परेशान हाल जब अपनी परेशानी में पुकारता है, चीखता है, चिल्लाता है, दुआई देता है, तो उसकी परेशानी में उसकी फरियाद रसी कौन करता है, उसकी मुसीबत को कौन दूर करता है। इलाहुम्मा अल्लाह, क्या अल्लाह के साथ कोई और इलाह है, कोई और है इस परेशानी को दूर करने वाला। ये दर्स ये हालात हमें पढ़ाते हैं कि इस सूरत में हम अल्लाह की अजमत को एक तरफ पहचाने और दूसरी तरफ उसकी तौहीद को अख्तियार करें, शिर्क से तौबा करें, शिर्क से तौबा करें, तौहीद का दर्स सीखें कि अल्लाह ही मुश्किल कुशा है, अल्लाह ही हाजत रवा है, और कोई मुश्किल कुशा और हाजत रवा नहीं है। तमाम देवी देवता, तमाम घोड़े शाह, खच्चर शाह, बिल्ली शाह, कुत्ते शाह, कमाल शाह, जमाल शाह, ये किसी काम के नहीं, किसी काम के नहीं है। तो ये दर्स हमें इन हालात से पढ़ना चाहिए। और इसी तरीके से ये हालात हमें और आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तिबा की दावत देते। इन हालात में हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को खुद अमली जामा पहनाएं और दुनिया के सामने पेश करें, उनको इसका दर्श पढ़ाया, दुनिया मानने के लिए तैयार। हालात देखिए किस तरह बदले, हालात किस तरह बदले। वो ममालिक जहां अजान ममनू था, जहां कोई अजान नहीं दे सक, जो है स्पीकर पर अजान नहीं दी जा सकती थी, ममनू था, कानूनन जुर्म था, आज वो हुकूमतें खुद मुसलमानों से कह रही हैं तुम अजान दो। वो ममालिक जो निकाब पर पर्दा जो है पाबंदी आयद किए हुए थे, इसको जुर्म करार दिया जाता था, इम्तिहान गाह से तालिबात को निकाल दिया जाता था निकाब की वजह से, सर पर दुपट्टा बांधने की वजह से, हिजाब की वजह से, आज वो ममालिक इसका दर्स पढ़ा रहे हैं। और आज अल्लाह का करना कुछ ऐसा कि औरतें कहे मर्द भी निकाब पहन के घूम रहे। तो ऐसे वक्त में हमारी जिम्मेदारी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को अमली जामा पहनाए, सुन्नत पर खुद अमल करें और दूसरों को भी सुन्नत का दर्स पढ़ाएं, इस तालीमात को आम करें, खास तौर से इस बीमारी के मौके पर। आज से 1400 साल पहले रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो नुस्खा पेश किया था, वो नुस्खा आज हर बहर सही साबित हो रहा है, आज लोग उसको अख्तियार कर रहे हैं। जरूरत इस बात की है कि मुसलमान इन तालीमात को बरूए कार लाएं और लोगों के सामने वाजे करें। चांच अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां कहा था कि लादवा बीमारी मुतादी नहीं होती, यानी खुद ब खुद इन्फेक्शन नहीं होता बीमारी का, बीमारी में ये सलाहियत और ये कुव्वत नहीं है कि खुद ब खुद किसी को लग जाए जब तक कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म और इज्न ना हो। ये इन्फेक्शन भी अल्लाह के इज्न के ताबे, उसके अंदर खुद सलाहियत नहीं है कि खुद मुंतकिल हो जाए बीमारी किसी दूसरे को, बल्कि ये अल्लाह के इज्न के ताबे है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहतियाती तदाबीर की तालीम दी।
और जहां कहा कि बीमारी मुतादी नहीं होती, वहीं पर कहा कि फिर मिनल मजदूम फिरार का मिनल असद, शेर से जिस कदर दूर रहते हो इसी तरीके से जुजामी कोढ़ के मरीज से भी दूर रहने की कोशिश करो। ये एहतियाती तदाबीर है, ये नहीं कि हम उसके साथ रहेंगे तो बीमारी लग जाएगी, नहीं, बल्कि इसलिए कि कहीं ये ना हो कि अगर बीमारी लग जाए तो हम कहें ये बीमारी खुद ब खुद लग गई है। नहीं, एहतियात एहतियाती तदाबीर अख्तियार करने का हमें हुक्म दिया गया है, ये अल्लाह के हुक्म के ताबे है। इसीलिए जो एक शख्स ने आकर के कहा कि मेरा ऊंट फला के ऊंट में गया, बिल्कुल तवाना था, तंदुरुस्त था, उसको बीमारी लग गई, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फमन अजरबल अव्वला, पहले को कौन लगाया था बीमारी, पहले को बीमारी कहाँ से लगी थी, जिसने पहले को बीमारी लगाई थी उसी जात ने तुम्हारे ऊंट को भी बीमारी लगाई। तो अल्लाह के इज्न की तमाम चीजें अल्लाह के इज्न के ताबे हैं। इसलिए अव्वलन तो ये अकीदा मजबूत होना चाहिए कि हमें बीमारी खुद ब खुद नहीं लगती जब तक अल्लाह का हुक्म ना। इसलिए मेरे भाई देखते हैं कोई मरीज तड़प रहा है, रोड पर पड़ा हुआ है, कोई उसके करीब नहीं जाता, उसको कोई उठाने के लिए तैयार नहीं, ये डरते हैं कि लोग अभी हमें भी मार, भाई एहतियाती तदाबीर अख्तियार करके उसको उठाइए, उसको छोड़ा नहीं जा सकता, हमारी ये जिम्मेदारी है। घर का हमारा फर्द बीमार होता है, कितने वाकयात फेसबुक और व्हाट्सएप पर आए, घर का एक फर्द बीमार हुआ, घर के लोगों ने छोड़ दिया, उसके करीब कोई नहीं जा रहा, उसको कोई खाना देने के लिए पानी देने के लिए तैयार नहीं है। तो अल्लाह अदवा का ही मतलब है, एहतियाती तदाबीर का ही, एहतियाती तदाबीर अख्तियार करते हुए उसकी तीमारदारी करनी है, हमें उसकी तीमारदारी करनी है, उसको बेयारो मददगार नहीं छोड़ना है। ये किसी तरह रवा और जायज नहीं किसी मरीज को ऐसे बेसहारा छोड़ दिया जाए, उसका कोई सहारा ना हो। नहीं, जो एहतियाती तदाबीर है अतिबा के मशवरे से उसको अख्तियार करते हुए उस शख्स की दादरसी की जाए, उसका सहारा बना जाए, उसके इलाज का अहतमाम किया जाए, उसकी बीमार पुरसी की जाए, ये नहीं कि उसको बेयारो मदार मददगार छोड़ दिया जाए। और इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि जहां बीमारी पैदा हो, जहां वबा फूटे, वहां जाओ नहीं, अगर वहां हो तो वहां से भागो नहीं। ये बुनियादी उसूल दिया था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अगर इन उसूलों पर अमल किया जाता तो ये बीमारी इतनी ज्यादा ना फैलती, लेकिन ये उसूलों पर लोगों ने अमल नहीं किया, धड़ धड़ अपने लोगों को वहां से बुलाने लगे। इन उसूलों को बरतना चाहिए, इसकी हक्कानियत को हमें वाजे करना चाहिए। तो इस तरीके से मेरे भाइयों ये हालात हमें ये बतलाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तिबा करें, जो तालीमात हैं उसको बरूए काल लाएं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम किसी को भी जरा जुकाम हो गया हम उसको फौरन डरा देते हैं तुम्हें कोरोना हो गया, तुम्हें कोरोना वायरस हो गया, अल्लाह के नबी साहब क्या फरमाते थे, ला बास तहूरन इंशाअल्लाह, ला बास तहूरन इंशाअल्लाह, घबराने की जरूरत नहीं है, घबराओ नहीं, कोई मामूली चीज है, कोई बात नहीं, पाकी ही पाकी, बीमारी से भी पाकी है, गुनाहों से भी पाकी। तो तसल्ली देना चाहिए मरीज को, डराना नहीं चाहिए। अब आज किसी को पता चल जाए कि मुझे कोरोना हो गया है तो वैसे ही मर जाएगा, इसलिए अतिबा की भी जिम्मेदारी है कि इस चीज को इतना ज्यादा आम न करें। आज कितने लोग महज इस प्रोपेगंडे की वजह से मरीज बीमार हो रहे हैं, क्योंकि ईमान नहीं है, अल्लाह पर तवक्कुल नहीं मजबूत है, जिसकी वजह से सुनते ही लोग जो है डिप्रेशन का शिकार होते हैं, नफ्सियाती तौर से मरीज हो जाते हैं। तो जरूरत इस बात ही अल्लाह बासा तहूरुन इंशाअल्लाह, ये तालीम थी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इस पर हमें अमल होना चाहिए, मरीज को तसल्ली देना चाहिए, गरचे उसको कोरोना हो तो कहना चाहिए घबराने की जरूरत नहीं, बस मामूली मामला है, बस इलाज करो, उसका इलाज करने की कोशिश करनी चाहिए, उसको डराने की जरूरत नहीं। लेकिन आज प्रोपेगेंडा इस कदर किया गया और मीडिया वालों ने इतना उछाला कि आज पूरी दुनिया जो है उसका शिकार है। इसी तरीके से मेरे भाइयों, इन हालात में जबकि हम अपने घरों में बंद हैं, कारोबार ठप पड़ चुके हैं, इक्तिसादी और माशी हैसियत से आज हम बहरान का शिकार हैं, इन हालात में हमारी जिम्मेदारी है कि परेशान हाल लोगों की खबरगिरी करें,
हर मुमकिन तरीके से उनका ताउन करें। ये हमारा दीनी, इंसानी और दीनी फरीजा है हमारे ऊपर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया था, मसलुल मोमिन फी तवादुहिम व तराहुमहिम कमसलिल जस्दिल वाहिद इज़ इश्तका मिन्हु अदुन तदा लहु सायरुल जस्द बिस्सहरि वल हुम्मा, कि मोमिनों की मिसाल आपस में मोहब्बत मुअद्दत की, तराहुम व तआतुफ की ऐसे एक जिस्म की तरह है। एक जिस्म के एक अज़ू को तकलीफ होती है तो पूरा जिस्म इस दर्द को महसूस करता है, पूरे जिस्म पर बेख्वाबी तारी होती है और बुखार ज्यादा हो जाता है, पूरा जिस्म नींद नहीं आती, आंखें सोती नहीं, हाथ पैर मुतमईन नहीं होते, पूरा जिस्म इस दर्द को महसूस करता है। ये बुखारी मुस्लिम की मुत्तफ़क़ अलैह हदीस है। तो मेरे भाइयों, अगर लोगों को तकलीफ से लोग हैं जो आज भूखे मर रहे हैं, आज तो ऐसा हो रहा है खास तौर से इंडिया के अंदर, जितने लोग कोरोना से नहीं मरेंगे उससे ज्यादा लोग भूख से मर जाएंगे, ऐसी नाकाबंदी हुई। और इस तरह से लोग बेचारे, अक्सरियत उन लोगों की है जो रोजाना कमाते और खाते थे, अब कारोबार बंद है, घर से बाहर निकल नहीं सकते, घरों में लोग मसरूर हैं, खाने पीने को तरस रहे हैं, बड़े हालात खराब हैं। इन हालात में हमें चाहिए इस दर्द को हम महसूस करें, इस दर्द को महसूस करें, उनके काम आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अर्रहमून यरहमुर रहमान, इरहमु मन फिल अर्ध यरहमुकुम मन फिस समा, रहम करने वालों पर रहमान रहम करता है, तुम जमीन वालों पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा, तुम जमीन वालों पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। तो रहम का जज्बा होना चाहिए, इंसानियत की कमाई, अपने घर में खाके मत बैठिए, बल्कि पास पड़ोस के लोगों को जहां तक आप पहुंच सकते हैं उन तक पहुंचने की कोशिश कीजिए, उन तक अपनी इमदाद पहुंचाने की कोशिश कीजिए, जिस तरह से हो सके उनका ताउन कीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया था, मन नफ़सा मुमिनन कुर्बतन मिन कुर्बि दुनिया नफ़सा अल्लाहु अनहु कुर्बतन मिन कुर्बि यौमिल क़ियामा, जिसने किसी मोमिन की परेशानी, दुनियावी परेशानियों में से किसी परेशानी को दूर किया, तो अल्लाह तबारक तआला उसके लिए क़ियामत की परेशानियों को आसान कर देगा, उसको दूर कर देगा। व मन यस्सर अला मुसरिन, और जो किसी तंग दस्त पर आसानी लाएगा, यस्सर अल्लाह अलैहि फिद दुनिया वल आखरा, तो अल्लाह ताला दुनिया और आखरत में उस पर आसानी पैदा करेगा। मन सतर मुस्लिमन, जो किसी मुसलमान की सतर पोशी करेगा, सतर अल्लाह फिद दुनिया वल आखरा, तो दुनिया और आखरत में अल्लाह उसकी सतर पोशी करेगा। किसी नंगे को कपड़ा पहनाएंगे, किसी भूखे को खाना खिलाएंगे, अल्लाह ताला आपको भी साथ मामला कर दुनिया और आखरत में काम आएगा। अल्लाह ताला आपकी भूख को भी दूर करेगा और आपको भी पहनाएगा अल्लाह ताला। आप किसी के अयूब पर पर्दा डालेंगे दुनिया में, अल्लाह ताला आपके अयूब पर दुनिया और आखिरत में पर्दा डालेगा। वल्लाहु फी औनिल अब्द मा कानल अब्द फी औनि अखी, और अल्लाह ताला बंदों की इमदाद में, उनकी मदद में, उनके ताउन में रहता है जब तक बंदे जो अपने भाई की मदद करते हैं। जब तक हम दूसरों की मदद करेंगे अल्लाह हमारी मदद करेगा। आज हम सब अल्लाह की मदद के मोहताज हैं। इन हालात में हमें मेरे भाइयों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन तालीमात को बरुए कार लाते हुए अपने जेबों को खाली करना चाहिए। अल्लाह के सामने हमें जवाब देना होगा। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया था, ये तो सही मुस्लिम की हदीस बुखारी और मुस्लिम में, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम ला यज़लिमहु वला युस्लिमहु वमन काना फी हाजति अखी कान अल्लाह फी हाजति, कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, लिहाजा मुसलमान पर जुल्म न करो और उसको दुश्मन के हवाले न करो, उसको बेयारो मददगार न छोड़ो। और जो अपने भाई की मदद में रहता है, अपने भाई की जरूरत की तकमील में रहता है, अल्लाह ताला उसकी जरूरत की तकमील में। अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह हमारी जरूरियात को पूरी करे, हमारे साथ अल्लाह की मदद शामिल हाल रहे, तो हमें चाहिए कि हम दूसरों के मुश्किलात में उनके काम आए, उनकी परेशानियों को दूर करें। अल्लाह ताला फरमाता है,
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين إحسان کرو اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يقين الله تعالى متقیوں کے ساتھ ہے اور ان لوگوں کے ساتھ جو احسان کرتے ہیں احسان کا جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے اگر ہم فلاح چاہتے ہیں تو احسان کریں اور یاد رکھیں یہاں پر کہ انسان تو انسان صرف یہ نہیں کہ مسلمانوں کے ساتھ بلکہ مسلم ہو یا غیر مسلم ہو جس کے بارے میں بھی ہمیں پتہ رکھے جس کے حالات بھی ہم پر منکشف ہوں اور ان کا تعاون کرنے میں ہم دریغ نہ کریں ہمیں نظام بنانا چاہیے خبرگیری کا کہ ان حالات میں جبکہ لوگ اپنے گھروں میں بند ہیں مصیبتوں سے دوچار ہیں کھانے پینے کو ترس رہے ہیں ہم ان تک پہنچنے کی اور اپنا تعاون ان تک پہنچانے کی بھرپور کوشش کریں اندازہ لگائیے انسان تو انسان ہے جانور پر بھی جب کوئی رحم کھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر رحم فرماتا ہے چنانچہ صحیح بخاری کی اور مسلم کی وہ حدیث آپ نے بارہا سنی ہوگی کہ ایک شخص جا رہا تھا راستے میں اس کو پیاس کی شدت محسوس ہوئی ایک کنویں کے پاس پہنچا کنویں میں اترا پانی پیا اور پھر جب باہر نکلا تو دیکھا ایک کتا اپنی زبان نکالے ہوئے مٹی کھا رہا ہے ہانپ رہا ہے تو پیاس کی وجہ سے اس کو ترس آیا پھر وہ کنویں میں دوبارہ اترا اپنے چرمی موزے تھے اس کے پاس ان موزوں کو نکالا اس نے پانی بھرا اور لا کر کے جو ہے اس کتے کو پلا دیا کتا جو نجس جانور ہے جس کی نجاست 7 مرتبہ دھلے بغیر پاک نہیں ہوتی ہے یہ واضح ہونا چاہیے اس قدر نجس ہے کتا کہ 7 مرتبہ اگر وہ کہیں منہ ڈال دے تو وہ برتن اس وقت تک پاک نہیں ہوگا جب تک کہ اس کو 7 مرتبہ نہ دھلا جائے اس شخص نے اس نجس جانور پر کتے پر رحم کھایا اس کو پانی پلا دیا تو اللہ تبارک و تعالی کو جو ہے اس کی جو ہے بڑی قدر ہوئی اس کی اللہ کی اللہ تعالی نے اس کی فغفر لہ اللہ تعالی نے اس کو بخش دیا اللہ نے اس کی بخشش فرما دی اس کے بعد صحابہ جب اللہ کی نسبت سے فرمایا ایک روایت میں عورت کا ذکر ہے دوسری روایت میں مرد کا ذکر ہے کہ ایک روایت میں کہ زانیہ تھی اس زانیہ کو بھی اللہ تعالی نے بخش دیا یہاں پر صحابہ نے پوچھا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتلائیے کہ ان جانوروں کے بارے میں بھی ان پر بھی ان میں بھی اجر ہے ان کو پانی پلائیں ان کو کھانا کھلائیں ان پر رحم کھائیں تو اجر ملے گا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فی کل کبد رطبۃ اجر ہر دل والے جس کے پاس بھی جان ہے ہر جاندار پر رحم کرو گے تو اجر ملے گا اللہ تبارک و تعالی رحم فرمائے گا تو کتے کے ساتھ جب یہ معاملہ کرنے پر اللہ کی مغفرت حاصل ہوتی ہے اور اگر کتا بھی بھوکا ہے تو ہم اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے اگر کتا پیاسا ہے تو بھائی سید مسلمان کے ہم اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے ایک جو ہے جانور مریض پڑا ہوا ہے روڈ پر تو ہم کو چھوڑ کر بھاگ نہیں سکتے ہماری اسلامی ذمہ داری ہے کہ اس کے دوا علاج کا انتظام کریں اس کو کھانا کھلائیں اس کو پانی پلائیں تو جب انسان مر رہے ہیں انسان تڑپ رہے ہیں بھوک سے پیاس سے تو کتنے لوگ ہیں جو خودکشی کر رہے ہیں بھوک و پیاس کی شدت کو نہ برداشت کر کے تین حالات میں ہماری ذمہ داری ہے تو کہ جو ہے ان کا خیال رکھیں ان کے ساتھ رحم کا معاملہ کریں اور بے دریغ اپنے مال کو خرچ کرنے اللہ نے دیا ہے میرے بھائی ہم جس حیثیت سے بھی ان لوگوں کا ہم تعاون کر سکتے ہیں ہمیں تعاون کرنے کی کوشش کرنی اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے قل لعبادی الذین آمنوا یقیموا الصلاۃ وینفقوا مما رزقناہم سرا وعلانیہ من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا قلل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
मेरे उन बंदों से जो ईमान लाए हैं उनसे कह दीजिए कि वो नमाज कायम करें और वो जो कुछ हमने उनको रिस्क दिया है उसमें से खर्च करें, जो है ऐलानिया तौर से भी और पोशीदा तरीके से भी, जहां जैसी जरूरत हो उस तरीके से वो खर्च करने की कोशिश करें, कबल इसके कि वो दिन आए जिस दिन न बयोशरा होगी, तिजारत नहीं होगी, न कोई दोस्ती काम आएगी। यानी कयामत से पहले खर्च कर लो, अल्लाह ने जो दिया है उसको खर्च करो। और इसी तरीके से अल्लाह तबारक तआला जो है फरमा रहा है, फत्तकुल्लाह मस्ततातुम वस्मऊ वअतीउ वअनफिकु खैरन लिअनफुसकुम वमन युक़शअ नफ़सिही फ़ौलाइका हुमुल मुफ्लिहून। कि अल्लाह का तकवा अख्तियार करो और अब जितनी इस्ताद थे उस पर डरो और सुनो, इताअत करो और जो माल तुम्हें दिया गया है उसको खर्च करो अपने जानों के लिए। मैं यो कशोह नफ्से ही, और जो नफ्स की बखीली से बचा लिया गया तो उलाई गुम फ्लिहोल, वही कामयाब। तो ये वक्त बखीली का नहीं है, ये पैसा समेट कर रखने का वक्त नहीं है। इस वक्त में इंसान को चाहिए कि सदको खैरात इन्फाक का जज्बा पैदा करे, और अल्लाह ने दौलत दी है, अल्लाह ने आपको दिया है तो उसको खर्च करें। ये नहीं हम खाएं हमारा पड़ोसी भूखा सोता रहे, नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ला युमिनु अहदुकुम वल्लाहि ला युमिनु वल्लाहि ला युमिनु मन ला यामनु जारहु बवाइकह, कि जो है वो शख्स मोमिन नहीं हो सकता, वो शख्स मोमिन नहीं हो सकता जिसके जुल्म से उसका पड़ोसी ना बच सके। और इसी तरह उस शख्स के ईमान की बिन अल्लाह ला युमिन मन बात शबाना वो जर हो जाए, अल्लाह की कसम वो शख्स मोमिन नहीं जो आसुदा होकर सोए और उसका पड़ोसी भूखा रह जाए। उसका पड़ोसी भूखा ईमान के मान, पड़ोसी हिंदू हो, मुसलमान हो, ईसाई हो, किसी भी धर्म का, किसी भी मजहब का मानने वाला हो, हमें उसकी दादरसी करनी है, उसका पेट भरना है। ये हमारी ड्यूटी है, इस्लामी ड्यूटी है। इसको आज समझने की जो मौका मिला हुआ है मेरे भाई, जन्नत खरीदने का मौका मिला है। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मोमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नत, हम अपना जान, अपनी जान, अपना माल अल्लाह के हाथ पर बेच चुके हैं। व फी अमवालहिम हक्कुम मालूम लिस्साइल वल महरूम, अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मुसलमानों के माल में मुतय्यन हक है, जो है जो महरूमुल किस्मत लोग हैं, जो मांगने वाले, सवाल करने वाले हैं, जो हाथ फैलाने वाले हैं, उनका हक मुकर्रर किया है। फर्ज ज़कात है, इसी तरह नफली सदक़ात हैं। ताउन का जज्बा इंसान को रखना चाहिए। तो इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको और मेरे भाई ये बेहतरीन वक्त है, इस जरिए से हम इस्लाम की दावत को आम कर सकते। ये आप ये सदकात व खैरात, ये माली ताउन, ये खाना खिलाना, ये पानी पिलाना, जितना असर अंदाज होगा इस्लाम की दावत में, तौहीद की दावत में, उतना मेरे भाई आवाज और तकरीर का फायदा नहीं होगा। याद रखें, ये आवाज और तकरीर उतने असरअंदाज नहीं हो सकते हैं जितना असरअंदाज ये माली कुर्बानी है, ये सदको खैरात है। भूखों को खाना खिलाइए, प्यासों को पानी पिलाइए, देखिए किस तरह उनका दिल मोम होता, किस तरह दिल उनका मोम होगा, किस तरह आपकी वाज और आपकी नसीहत का उन पर असर हो। खिला के उनको नसीहत कीजिए, खिला के नसीहत कीजिए, देखिए किस कदर असर कबूल करते। लेकिन मेरे भाइयों, इस मैदान में आज हम पीछे हो चुके हैं, अफसोस ये कि आज पीछे होते जा रहे हैं। नहीं, हमें सदको खैरात दिल खोल कर करना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि मा मिनकुम मिन अहदिन इल्ला सयकल्लमुहु रब्बुहु लैस बैनहु व बैनहु तर्जुमान, कि जो शख्स भी है अल्लाह रब्बुल आलमीन अहकमुल हाकिमीन उससे जो है गुफ्तगु करेगा और उसके और अल्लाह के दरमियान कोई तर्जुमान ही करने वाला नहीं, डायरेक्ट अल्लाह बात करेगा। क़यामत के दिन, क़यामत के दिन अल्लाह ताला हमसे डायरेक्ट बात करेगा। इंसान अल्लाह ये फरमाते हैं अपने दाएं देखेगा
तो वही देखेगा जो उसने आमाल भेजे। बाएं नजर डालेगा तो उसके आमाल ही नजर आएंगे, अपने सामने जब देखेगा तो सामने जहन्नम नजर आएगी उसको। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फत्तकुन्नार वलो बिशिक्क तमरा, लोगो इस जहन्नम से बचो, इस जहन्नम से बचो अगरचे खजूर का एक टुकड़ा ही सदका करके बचो, थोड़ी ही चीज सदका, सदका करो, दो, भूखों को खिलाओ, प्यासों को पिलाओ, नंगों को पहनाओ, मरीजों का इलाज कराओ, उनके परेशान हाल की परेशानी में काम आओ। तो आपने फरमाया वलो बिशिक तमरा, ये बुखारी मुस्लिम की मुत्तफक है हदीस, खजूर का टुकड़ा ही सही देने की कोशिश करिए। वक्त का बहुत बड़ा तकाजा है आज, जबकि लोग भूखे मर रहे हैं, प्यासे मर रहे हैं, इलाज नहीं है। ऐसे इन हालात में हमारी ये जिम्मेदारी है बहैसियत मुसलमान के कि हम उठें और इन हालात को पर काबू पाने की कोशिश करें, लोगों तक पहुंचने की कोशिश करें, लोगों की दादरसी करें, ताकि अल्लाह तबारक तआला हम पर रहम करे। हम अगर चाहते हैं दुनिया और आखिरत में कामयाब हों तो उसका तरीका ये, हमारे असलाफ का क्या तरीका रहा है, अंदाजा लगाइए, अंदाजा लगाइए सहाबे इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम की फैयादी का। कबीले मदर, बुखारी की रवायत है, कबीले मदर के लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, बड़ी फटी पुरानी हालत में थे, कहत से मुतासिर थे। उनकी हालत को देख कर, उनकी कैफियत को देख कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेचैन हो गए, परेशान हो गए, और आपने बिलाल से कहा बिलाल अजान दो, अजान दी बिलाल ने, नमाज पढ़ी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सहाबा को खिताब किया और खिताब करते हुए उनकी तरफ तवज्जो दिलाई कि ये तुम्हारे ताउन के मोहताज हैं, सदका करो। देखते देखते रावी कहते हैं कि मस्जिद नबवी में गल्लों के, कपड़ों के, पैसों के ढेर लग गए, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उनकी कैफियत को देखकर परेशान थे, सहाबा की इस फयाजी को देख करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खिल गया, आपका चेहरा रोशन हो गया और आप खुश हो गए इस इसार और कुर्बानी के जज्बे को। सहाबा ويثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه, ये नहीं कि सहाबा बड़े मालदार थे, सबके सब बड़े मालदार थे इसलिए उन्होंने दिया, नहीं, मालदार ना होने के बावजूद उनके यहाँ जज्बा था। मेरे भाइयों मालूम होना चाहिए ईसार का जो जज्बा था सहाबा के यहाँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर एक मेहमान आता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मालूम करते हैं घर में कुछ नहीं, अब उसकी ज़ियाफ़त कैसे, उसको खाना कहाँ से खिलाएं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कौन आज मेरे मेहमान को मेहमान बनाएगा, एक सहाबी कहते हैं मैं ले जाता हूँ। वो सहाबी उस मेहमान को लेके गए अपने घर, घर जाके पूछा कुछ खाने को है, तो बीवी ने कहा कि घर में कुछ नहीं है, सिर्फ बच्चों का खाना है और हमारे और आपके लिए भी कुछ नहीं है। कहा ठीक है, बच्चों को फसला बहला के सुला दो और मेहमान को खाना खिलाएंगे, लेकिन तुम ये करना कि जैसे खाने पर बैठे तुम चिराग को गुल कर देना, चिराग को बहाने से गुल कर देना, इसलाह के बहाने से जो है कि उसकी बत्ती तुम सही कर रही हो, चिराग को गुल कर देना ताकि मेहमान पेट भर खा ले। मेहमान को खिला दिया, बच्चे और खुद दोनों मियां बीवी भूखे रह गए। अल्लाह रब्बुल आलमीन को यह दा बड़ी भाई और आयत नादिल की हुई सिरून आला अनफुसिहिम वलो कान बिहिम खसासा, वो तंगी के बावजूद दूसरों को अपने ऊपर तरजीह दे, ये थे सहाबा मेरे भाई, इसीलिए उन्होंने दुनिया में तरक्की की, आखिरत में सुरखरू हुए, अल्लाह की रजा के मुस्तहिक बने, रजी अल्लाह अन्हु को उनको खिताब मिला। हम और आप घर में रखते हुए अगर कोई आ जाता है जरूरतमंद तो कहते हैं बड़ी जिम्मेदारियां भाई, बड़े अखराजात हैं भाई, क्या करें, नहीं हो सकता है, बहाने बना देते मेरे भाई, नहीं, किसी को लौटाना नहीं चाहिए,
किसी जरूरतमंद को लौटाना नहीं चाहिए, थोड़ा बहुत जो हो सके देने की कोशिश करनी चाहिए, अपनी जरूरियात पर दूसरों की जरूरियात को तरजीह देना चाहिए। ये 10 पढ़ाया है इस्लाम ने। वही फिरून आलान फसीन वलो कान बिहिम खसासा, वो अपने पर दूसरों को तरजीह देते हैं, अपनी जरूरत को पीछे कर देते हैं, दूसरों की जरूरियात को आगे बढ़ाते। तो आज जो सूरत हाल है इस ब्रेकडाउन के इस दौर में कि लोग परेशान हाल हैं, उनको हमारी जरूरत है कि हम उनकी दादरसी करें, उनकी इस परेशानी में काम आए और बेदरेग अल्लाह के रास्ते में खर्च करें। सदको खैरात के बारे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को पढ़िए, हदीसों को पढ़िए मेरे भाइयों, और जब किसी परेशान हाल को देखें तो ये सोचें कि अगर हमारे साथ यही मामला होगा तो क्या। हमारे माशरे में मेरे भाइयों बहुत सफेद पोश होते हैं, जिनके हालात से जाहिर नहीं होता, तंगदस्त होते हैं, परेशान होते हैं, लेकिन जुबान नहीं खोल पाते। उनको पता लगाने की कोशिश, उन सफेद पोश लोगों को पता लगाएं, उनके घर की जो है खबर लें और उन तक हम पहुंचने की और उन तक पहुंचाने की कोशिश करें। यह वक्त का सबसे बड़ा तकाजा, ये सबसे बड़ी हमारी और आपकी ये जिम्मेदारी है मेरे भाई कि हम इस वक्त इंसानियत की दादरसी करें, इंसानियत के लिए मुफीद साबित हों, उनको फायदा पहुंचाएं और इस तरह इस्लाम की दावत को, इस्लाम की हकानियत को मनवाने की कोशिश करें कि इस्लाम वो दीन है जो अपने ऊपर आए में इन हालात में परेशानियों में मुश्किलात में तफरीक नहीं करता, अपनी जरूरत पर दूसरों की जरूरत को तरजीह देता। सिर्फ वाज़ो नसीहत पर इक्तफा नहीं होना चाहिए, वाज़ो नसीहत से उतना असर नहीं होता जितना इस माल का सदकात व खैरात का असर होता है। चांचे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आता है, इस्लाम लाता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको बकरियों का इतना बड़ा रेवड़ जो दो वादियों के दरमियान रेवड़ पाया जाता था उसको दे दिया कि ले जाए, पूरा लेके जा। वो लेके जाता अपने कबीले में, कहता लोगो मुसलमान हो जाओ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इस कदर अता करते हैं कि उनको मोहताजी का कोई डर ही नहीं, उनको फकर फाके का कोई खौफ ही नहीं है, इस्लाम ले आओ। तो मेरे भाई इस्लाम की तरफ इस तरह दावत दीजिए, अपनी दौलत को खर्च करके, फकरा मसाकीन की दादरसी करके, नंगों को कपड़े पहनाकर, भूखों को खाना खिलाकर, जो है भूखों के लिए लंगर लगाकर, इस तरीके से लोगों को दीजिए। और फिर यहीं पर ये रहे कि मेरे भाई छपने की कोशिश न कीजिए। आमतौर से रिया नमूद लोगों के अंदर पाया जाता है, छपने की कोशिश होती है, फोटो निकालो, इश्तिहार लगाओ, ये सबसे बचते हुए, इश्तिहारबाजी से, रियाकारी से बचते हुए, अगर अर्श इलाही के साये में हम रहना चाहते हैं कयामत के दिन, तो ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه, कि वो शख्स होगा उन खुशनसीबों में से जो दाएं हाथ से सदका करेगा बाएं को खबर नहीं होगी, छपने की कोशिश नहीं करेगा, इश्तिहारबाजी नहीं करेगा, छुपा कर देगा तो किसी को खबर भी ना होने पाए और जरूरतमंद की जरूरत पूरी हो जाए। तो इन जज्बात के तहत मेरे भाइयों हमें इस वक्त इन हालात में लोगों के काम आना चाहिए। ये बाज़ गुजारिशात थी, वक्त की इजाज़त नहीं थी और आगे कुछ बात कही जाए। अल्लाह ताला पहले कहने वाले को और उसके बाद सुनने वालों को अमल की तौफीक अता फरमाए, हमें सबको अमल की तौफीक दे कि हम इंसानियत के लिए मुफीद बन सके। लोगों में बेहतर वो है जो लोगों के लिए नफा बख्श, हमें लोगों के लिए इंसानियत के लिए नफा बख्श बनने की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही वसल्लम व जज़ाकुमुल्लाह। जज़ाकल्लाह खैरन शेख व अहसन अल-जज़ा। शेख हमारे समीर भाई भी हैं लगे हुए साथ में। शेख अभी सवालात इंशाल्लाह शुरू होंगे, अल्लाह ताला आपको जज़ा खैर दे।
हम सारे लोगों से ये गुजारिश करते हैं कि आप ये जो टॉपिक है आज हमारा हालात हाजरा और हमारी जिम्मेदारी, अगर इसी के ऊपर हमारे सवालात हैं तो बहुत अच्छा रहेगा ताकि और हम उससे ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। जज़ाकअल्लाह। तो एक सवाल आप हमारे समीर भाई लेंगे इंशाल्लाह, या डायरेक्ट अगर कोई आके पूछना चाहे पूछे। फिर जो लोग ऑलरेडी जूम पर पार्टिसिपेट किए हैं और कैमरा के सामने नहीं आ रहे, वो अपना चैट लिखकर समीर भाई बता देंगे शेख को क्या सवाल है, और उसके बाद में अगर इस पे कोई सवाल आता है यूट्यूब पर तो इंशाल्लाह वो मैं पूछ लूंगा। जज़ाकअल्लाह। गो अहेड समीर भाई। जज़ाकअल्लाह खैरन। यहाँ एसके भाई का हाथ रखा हुआ है, एसके भाई आप सवाल पूछ सकते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकात। शेख साहब, एक सवाल इस तरह से किसी की तरफ से आया है कि उनको कोई खास तकलीफ है जिसमें वो क्या दुआएं कर सकते हैं, अगर कुछ आप उस तरफ से बताएं तो। और ये आम सवाल भी समझते हुए जवाब दे सकते हैं, जैसे कोविड के हालात में कोई अगर उससे मरीज हो जाए कोविड से तो उसको क्या दुआएं करनी चाहिए, क्योंकि उस बंदे को जिसने सवाल किया उसको कोई आंख में तकलीफ है, शरीर से कोई दर्द है, तो उसका सवाल है कि क्या वो पड़ सकता है हालात। देखिए, अवलम तो एक तंबीह है कि गुज़िश्ता दर्स में क्या आयत गलत पढ़ी गई थी उसकी तसहीह कर लेंगे। वो आयत थी सूरह निसा की आयत नंबर 146, इल्लल्लज़ीना ताबू था, तो उसको पढ़ा गया था इन्नल्लज़ीना ताबू, इल्ला की जगह पर इन्ना हो गया था, और वह असलहू व तसमू था, वह तसमू शायद हो गया था, तो ये गलती हुई थी आयत करीमा में, इसके लोग तसहीह कर लेंगे। बहरहाल तो आज जो सवाल है कि उनके आँख में तकलीफ है तो क्या वो दुआ पढ़ें और क्या जिक्र करें। देखिए, कहीं भी जिस्म के किसी हिस्से में तकलीफ अगर हो तो सही मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तीन मरतबा बिस्मिल्लाह को, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, और सात मरतबा औज़ु बिइज्ज़तिल्लाहि व कुदरतिही मिन शर्रि मा अजदु व हाज़िर, أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وحاضر, سات مرتبہ پڑھیں تو ان شاء اللہ وہ تکلیف و درد ختم ہو جائے۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ عثمان بن ابی العاص غالباً صحابی ہیں، ان کو یہ درد یہ سبق سکھایا تھا اور انہوں نے کہا کہ میرا درد بالکل ختم ہو گیا۔ جزاک اللہ خیر۔ احمد بھائی آپ کا ہاتھ اٹھا ہوا ہے، آپ سوال کر سکتے ہیں۔ شیخ صاحب جزاک اللہ خیر، آپ نے اچھا بیان دیا۔ جو لوگوں کو مدد کرنے کا ہے اس سلسلے میں میں دو ٹائپ کے لوگوں کے بارے میں پوچھنا چاہوں گا۔ ایک پہلا ایک طبقہ دیکھا گیا ہے کہ مسجد میں ہم جاتے ہیں، مسجد میں لوگ پیسے مانگتے ہیں، ٹھیک ہے بھائی، ان کی مدد کر دیے، ٹھیک ہے، بعد میں پتا چلا یہ بندہ تو جو بتایا تھا کہ میرا پیٹ کا آپریشن ہے، یہ ہے وہ ہے، بلکہ 10 عذر بتا کے جو ہے پیسے مانگا تھا، ہم نے پیسے دیے، بعد میں پتا چلا کہ پھر سے اگلے جمعہ میں اگلی بار کبھی ملا پھر سے کوئی دوسرا عذر بتا کے لے رہا ہے، تھوڑے دن کے بعد پتا چلا کہ اس کا عذر تھا ہی نہیں، پیسے ایسے ہی مانگ رہا ہے، اس کی عادت ہی پیسے مانگنے کی۔ ایک تو یہ پہلے یہ کیٹیگری کے لوگ ہیں۔ دوسرے کیٹیگری کے لوگ یہ ہیں کہ ہم دیکھ اکثر زیادہ تر دیکھا گیا کہ اگر جس کی مدد ہم کر رہے ہیں اگر وہ بندہ پتا ہے، جیسے کہ کسی کو پیسے دیے وہ جا کے دارو لے لیا، دارو پی لیا، سگریٹ لے رہا ہے، پھونک رہا ہے، ٹھیک ہے، کوئی ایسے خراب کام کر رہا ہے، پھر بھی اگلی بار آ رہا ہے پھر سے پیسے مانگ رہا ہے، تو یہ دو سلسلے میں کیا کیا جائے؟ دیکھیے، اس سلسلے میں بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اس سے پوچھیں، بھائی تمہاری ضرورت کیا ہے، تمہاری ضرورت کیا، میں تمہیں پیسہ نہیں دوں گا، تمہاری ضرورت کیا ہے مجھے بتاؤ چل کے، سمجھے، مجھے چل کے بتاؤ تمہاری کیا ضرورت ہے، تمہیں کھانا نہیں چاہیے تو کھانا کھا لو، ہم تمہیں پیسہ نہیں دیں گے، ہم تمہیں اپنی ضرورت بتاؤ، تمہاری ضرورت ہم پوری کر دیں۔
अगर ये तहकीक किस तरह करेंगे तो वो भाग जाएंगे, फिर नहीं आएंगे। लेकिन हम क्या समझ, ये तहकीक नहीं करते। पूछे जितना हो सकता है उतना ताउन इस तरह से किया जाए, उनसे पूछा जाए भाई तुम्हारी क्या जरूरत है, तुम्हारे इलाज है तो कहाँ इलाज हो रहा है, किस अस्पताल में है, उस अस्पताल का पता दो और उसके रिपोर्ट दो, मैं चल के मैं पे करूंगा, तुम अपना इलाज करा लो। इसी तरीके से वो कहता है मेरे पास खाने को नहीं है, ठीक है तुम्हारे पास क्या चीज है, गल्ला नहीं तो हम तुम्हारे घर गल्ला पहुंचाते। तो इस तरीके से अगर हम करेंगे तो अव्वलन तो इस तरह जो जालसाज मक्कार लोग हैं वो छट जाएंगे, फिर आपके करीब नहीं आएंगे, दूसरे दिन फिर आपसे नहीं बात करेंगे, कहेंगे भाई ये शख्स जो है पकड़ में आने वाला नहीं। और जो इस तरीके से पैसा को लेकर गलत इस्तेमाल करते हैं, सिगरेट नोशी या शराब नोशी वगैरह में, आराम कामों में, वो भी चढ़ जाएंगे और इससे भी आपका पैसा बच जाएगा। और जिसके बारे में पता चल जाए ये पेशावर है तो उसको नहीं देना चाहिए, ताकि उनकी तशजीह, मांगने वालों की तशजीह ना हो, क्योंकि हम जब देते रहते हैं तो उसकी तशजीह होती है इन लोगों की और मांगना शुरू करते हैं। ये तहकीक करना बहुत जरूरी, तहकीक करना बहुत जरूरी है। जज़ाकअल्लाह खैर, जज़ाकअल्लाह खैर। मुत्तलिब भाई आपका क्वेश्चन प्लीज। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु शेख साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु। हाँ शेख साहब, मेरा एक साथ दो सवाल है, छोटे छोटे क्वेश्चन है शेख साहब मेरे, तो प्लीज एक्सेप्ट करो आप। शेख साहब, सुबह और शाम के अस्कार ये कौन कौन से वक्त तक पढ़ सकते हैं? और दूसरा सवाल ये मेरा शेख साहब की, अगर हम नमाज जैसा फजर की नमाज, मगरिब की, ईशा की, ये नमाज में हम सूरह फातिहा जोर से पढ़ते, अगर शेख साहब हम नहीं पढ़े, भूल गए और दूसरी रकात में हमको याद आ गया, या तो जोर की नमाज जोर से नहीं पढ़े कि पढ़े ही नहीं, जोर से नहीं पढ़े कि पढ़े ही नहीं, पढ़े शेख साहब लेकिन जोर से नहीं पढ़े। अच्छा ठीक। तो शेख साहब इसमें, और जोहर की नमाज में मैंने एक बार जोर से पढ़ दिया था, तो शेख साहब इसमें सजदा सहु करना जरूरी है? ये दो सवाल है। पहला सवाल क्या हुआ आपका? पहला सवाल शेख साहब मेरा ये था, सुबह और शाम के अजकार कब तक? सुबह शाम के अजकार, तो सुबह शाम के अजकार का सही वक्त सुबह के अजकार का है अजान फजर से, उसका वक्त शुरू होता है अजान फजर से, उसका वक्त शुरू होता है और सूरज निकलने तक, शुरू तक उसका वक्त है, इस वक्त में पढ़ लेना चाहिए। लेकिन अगर किसी वजह से नहीं पढ़ सका तो सूर्य निकलने के बाद भी पढ़ सकता है। इसी तरीके से असर जो है, शाम का जो जिक्र है वो असर के बाद से लेकर सूरज गुरूब और मगरिब तक, इसके असल वक्त ये है पढ़ने का, इस वक्त पढ़ लेना चाहिए। अगर नहीं पढ़ सका तो मगरिब बाद भी वो उसको पढ़ सकता है। और जहाँ तक आपका दूसरा सवाल है जहरी और सर्री का, कि जहरी किरत को सर्री कर दिया, सर्री को जहरी पढ़ दिया, तो इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। सिर्रन और जहरन पढ़ना ये सुन्नत है, फर्ज और वाजिब नहीं। जो इशा को और जो है मगरिब को और फजर को जहरन किरात ये सुन्नत है, और जहर और असर में जो है सिर्री किरत करना ये सुन्नत है। अगर इसके बरक्स हो जाए, हमें तो सुन्नत की इतिबा करनी चाहिए, लेकिन अगर इसके बरक्स हो गया तो इससे सजदे सहु लाजिम नहीं आता, इससे सजदे सहु लाजिम नहीं होता और नमाज में कोई फर्क नहीं पड़ता, आपकी नमाज सही। जी मुझे भाई, आपके पास क्वेश्चन है या फिर मैं पूछूं नेक्स्ट क्वेश्चन? जी, यहाँ यूट्यूब से एक सवाल है कि घर में तरावी के बारे में, क्या घर में तरावी पढ़ते वक्त हाथ में कुरान रखकर इमाम तरावी पढ़ा सकता है? देखिए, घर हो या मस्जिद हो, अगर इंसान हाफिज़े कुरान नहीं है, बेहतर और अफजल ये है कि हिफ्ज से इंसान कुरान की तिलावत करे नमाज में, चाहे फर्ज नमाज हो या नफिल नमाज हो, हिफ्ज से तिलावत होनी चाहिए, असल ये। लेकिन अगर एक इंसान तवील किरत करना चाहता है, ये तरावी है, तवील किरत करना चाहता है और कुरान उसको याद नहीं है, तो वो मुसहफ को हाथ में लेकर, या बेहतर है कोई स्टैंड वगैरह बना ले, उस पर रख करके जो है वो कुरान की तिलावत कर सकता है और नमाज उसकी सही होगी। क्योंकि सही बुखारी में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने तालिकन और मुसन्नफ अब्दुर्रज़्ज़ाक
और मुसन्नफ इब्ने शैबा और बहकी ने इसको रवायत की है कि ज़कवान जो है हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा के गुलाम थे, वो तरावीह पढ़ाते थे कुरान मुसहफ को देखकर, मुसहफ देखकर कुरान पढ़ाते थे और आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा उनके पीछे तरावीह पढ़ा करती थी। तो इससे उलमा ने इस्तदलाल किया है कि जो है अगर हाफिज नहीं है तो कुरान को देखकर तरावीह में पढ़ सकता है, तरावीह में पढ़ सकता है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। जज़ाकअल्लाह खैरन। यहाँ पे एक सवाल है, फैज भाई का सवाल है कि उन लोगों के बारे में क्या कहा जाए जो रिबा और इससे बाज नहीं आते हैं, रिबा से बाज नहीं आते हैं। और तो भाई रिबा के बारे में क्या कहेंगे, कुरान का नस मजमू फादनु बिहर्ब मिन अल्लाह व रसूलि, अगर तुम सूदी कारोबार नहीं छोड़ते हो तो अल्लाह और उसके रसूल से जंग के लिए तैयार हो। तो सूदी कारोबार में लगे रहना अल्लाह और रसूल से ऐलान जंग है, और अल्लाह और रसूल से ऐलान जंग करके कोई शख्स कामयाब नहीं हो सकता। और सूद के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهده وقال هم سواء। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुस्लिम की हदीस है, सूद लेने वाले, देने वाले, उसको लिखने वाले, उसमें गवाही देने वालों पर लानत भेजी और कहा ये सब बराबर के मुजरिम हैं। इसी तरीके से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद जो है कि दिरहम और रिबा, एक सूद का एक दिरहम, एक चवन्नी कह लीजिए, आज एक चवन्नी जो है, चार आना भी जो है, ये 36 जिना से बढ़कर, 36 जिना से एक शख्स 36 मरतबा जिना करे और एक शख्स सिर्फ एक दिरहम जो है, एक चवन्नी जो है सूद ले ले, तो इसका जुर्म जो है उस जानी के जुर्म से बढ़ा हुआ। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी सही हदीस की जो है 70 जो है सूद की जो है कम से कम सूद का गुनाह माँ के साथ जिना करने के मुतरादिफ, कम से कम गुनाह सूद का माँ के साथ जिना करने के मुतरादिफ है। इन तमाम वईदों के बावजूद, इन तमाम बयानात के बावजूद, कुरान और हदीस की वाज़ह दलाइल के बावजूद अगर कोई शख्स सूद नहीं छोड़ता है तो मेरे भाई उसकी बहुत बड़ी जो है बहुत बड़ी हमाकत और बेवकूफ़ी है, अपनी तबाही को वो दावत दे रहा है। यमहकुल्लाहु रिबा वयुर्बिस सदकात, अल्लाह ताला सूद से माल का मठ मार देता है और सदकात व खैरात से माल में अल्लाह इजाफा करता है। जज़ाकअल्लाह खैरन। यहाँ पे एक बहन का सवाल है कि मेरे वालिद के लिए दुआ करें, मोहम्मद अब्दुल रऊफ, वो पिछले हफ्ते जुम्मा के दिन इंतकाल हुए, उनका आखिरी अमल वजू कर रहे थे। अल्लाहुम्मा अग़फिर लहू वरहमहू, खैर का अमल है इंशाअल्लाह, खात्मा बिल खैर है इंशाअल्लाह। वलदीद जो है जो इबादत करते हुए नेकी का करते हुए इस दुनिया से रुखसत हो, ये हुस्ने खात्मा की अलामत है। वजू करते हुए, नमाज पढ़ते हुए, तिलावत कुरान करते हुए, जिक्र अज़कार करते हुए, कलमा पढ़ते हुए जो शख्स इस दुनिया से रुखसत हो, ये उसके हुस्ने खात्मा की अलामत है। हम उसके सिलसिले में अल्लाह से खैर की तवक्को करते हैं। अल्लाह तबारक तआला इनके वालिद की मगफरत फरमाए और जो है जन्नत में मकाम अता फरमाए। लेनोवो AR जो है, आपका हाथ उठा हुआ है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू मौलाना। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौलाना सवाल ये है कि आजकल ज्यादा मैसेजेस आ रहे हैं, कोई आलिम दीन भी बोल रहे हैं कि इस वक्त ये वक्त आ गया है कि रमजान तक इंतजार मत करे ज़कात के लिए, और अभी से देना शुरू कर दे ज़कात वगैरह, ये वक्त है। एक सवाल है, और दूसरा सवाल ये है कि औरत इमामत करे तो क्या इमामत औरत जैसे इमाम करते हैं मर्द इमाम वैसा आगे बढ़ के करेगी या एक ही सफ में खड़े होके करेगी? जज़ाकअल्लाह शेख। एक मिनट शेख, क्योंकि यहाँ पे एक और उसी इससे सवाल है कि क्या ज़कात एडवांस में दे सकते हैं क्या? और हाँ, तो वही और, सवाल दोनों का सवाल एक ही है, और दोनों सवाल का नतीजा एक ही है। और राशन ज़कात में ताखीर जायज़ नहीं, लेकिन तकदीम जायज़ है। वक्त से पहले
यानी फर्जियत होने से पहले, हौलाने हौल से पहले ज़कात दी जा सकती है, जैसा कि सही बुखारी की रवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हों की ज़कात वक्त से पहले वसूल की थी, वक्त से पहले होती तो ज़रूरत के तहत वक्त से पहले ज़कात की अदायगी ये जायज़ है। तो जो लोग कहते हैं कि रमज़ान से पहले अदा कर दो, इसमें कोई हर्ज नहीं, वक्त से पहले ज़कात का अदा करना जायज़ है, अलबत्ता ताखीर जायज़ नहीं, वक्त से मुअख्खर करना ज़कात का ये जायज़ नहीं, वक्त से पहले देना ये जायज़ है, तो ताखीर जायज़ नहीं है और ये तकदीम जायज़। एक उसी सवाल में ये था कि और क्या राशन के सूरत में ज़कात दे सकते हैं क्या? मेरे भाई, जिस शक्ल में ज़कात निकली है उस शक्ल में मुस्तहकीन तक पहुंचाने की कोशिश की है, उसमें तब्दीली करने का हक आपको नहीं कि आप राशन खरीद के दें ये खरीद, इल्ला एक ही जहां जैसे ये ख़तरा हो कि अगर पैसा दे देंगे तो शराब पी लेगा, दूसरे नाजायज़ कामों में खर्च कर देगा, या बच्चों को भूखा मारेगा, अपना जाके अय्याशी करेगा, तो ऐसी सूरत में हम उसको पैसे की शक्ल में नहीं देंगे, फिर ऐसी सूरत में तब्दीली ज़रूरत के तहत तब्दीली की जा सकती है, आम हालात में तब्दीली नहीं करेंगे। शेख, ऐसे यही सवाल यूट्यूब से भी आया है, अबू मरियम है, आपको सलाम कह रहे हैं क्या अब जो हालात है उसमें हम लोगों को ज़कात अनाज की शक्ल में दे सकते हैं? उसका जवाब आपने दे दिया माशाल्लाह, मतलब आजकल ज़रूरत है बेचारे, आजकल खरीद नहीं पा रहे हैं, जैसे आजकल जो है लॉकडाउन होने की वजह से दुकानों तक पहुंचना मुश्किल है, पुलिस डंडे मारती है, तो अगर अल्लाह ताला ने आपको तौफीक दी है आप उनके लिए इंतज़ाम कर सकते हैं, उनके घर को राशन पहुंचा सकते हैं, तो आजकल की इन हालात के तहत मैंने कहा इस्तिरारी कैफियत में ये जायज़। जी शेख, दूसरा सवाल अब है वहाँ पर, कोरोना वायरस की वजह से ईद की नमाज कैसे पढ़ेंगे, क्या ये दूसरी एक सवाल रह गया, पहले में एक सवाल रह गया है, हाँ जो हमारे जो है डॉक्टर नसीर साहब ने एक सवाल और किया था, क्या सवाल था आपका, कोई और सवाल नहीं है? इस ज़कात के सवाल के साथ एक सवाल और था। अस्सलामुअलैकुम, दूसरा सवाल ये था कि जो औरतें जमात करती हैं तो क्या मर्द की तरह औरत सामने खड़े होगी? नहीं, औरतें जब जमात करेंगी, औरत की जो इमाम होगी वो सबसे आगे नहीं खड़ी होगी, सबके दरमियान में खड़ी होगी, जैसा कि उम्मे सलमा और आयशा रज़ी अल्लाह अन्हुमा के सिलसिले में आता है कि जब वो ख़वातीन की इमामत करती थी तो बीच में खड़ी होती थी, आगे बढ़कर नहीं खड़ी होती थी, तो औरतों की जो इमाम होगी वो सब के दरमियान बराबर में खड़ी होगी। आपका क्या सवाल था? जी, यहाँ पे एक सवाल है अंजुम साहब। नहीं, वो हमारे मुजीब भाई। जी जी, मुजीब भाई नहीं, मैं यूट्यूब को फॉलो कर रहा हूँ, मेरा सवाल कोई नहीं है, यूट्यूब पे सवाल है कि कोरोना के जरिए आप वास्ता है इसलिए आप ही। जी शेख, सवाल ये है कि कोरोना वायरस की वजह से ईद की नमाज कैसे पढ़ेंगे, क्या घर में पढ़ सकते हैं या नहीं? ईद की नमाज अगर जमात नहीं हो सकती है तो अपनी अपनी दो दो रकात पढ़ लेंगे, अगर नमाज नहीं मिलती है तो दो रकात ईद की नमाज पढ़ेंगे, क्योंकि ईद की नमाज सही ये है कि वाजिब है, राजे कौल ये है ईद की नमाज वाजिब है, जैसा कि शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने इसकी वजाहत की है कि ईद की नमाज वाजिब है, वाजिब है तो उसकी कजा लाजिम। जी, जज़ाकअल्लाह खैरन शेख। अभी 5 मिनट बचे 10 बजने को। जी शेख साहब, यहाँ किसी वजह से एक आदमी बैठ के नमाज पढ़ रहा है और गलती से सजदे में सुभान रब्बिल अजीम पढ़ा, तो क्या सजदा सुहू लाजिम है? सुभान रब्बिल आला नहीं पढ़ा? नहीं नहीं, तो जो है राजे कौल ये है कि सजदे में तस्बीह जो है सजदे की तस्बीह पढ़ेंगे वो वाजिब है, तो वाजिब को तर्क किया इसलिए सजदे से हो करेगा। ठीक, अरशद भाई आपका हाथ उठा हुआ है, सवाल कीजिए। अस्सलाम वालेकुम शेख।
ये सवाल था क्या कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख्वाब में आने का क्या मकसद है? हाँ, ख्वाब के आने का क्या मकसद है? देखिए, नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आने का क्या मकसद? हाँ भाई, देखिए, ख्वाब, अच्छे ख्वाब ये बशारत होती है, ये अल्लाह की तरफ से बशारत होती है, ख्वाब देखने वाले की खुशी की चीज होती है उसके लिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा जा सकता, मन रानी फिल मनाम फकद रानी, जिसने मुझे ख्वाब में देखा उसने मुझे देखा, वो उसके लिए बशारत है, खुशखबरी है, उसको खुशी पहुंचाना मकसूद है अल्लाह तबारक व तआला को। लेकिन यहाँ ये वाज़े रहे कि जो लोग रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखते हैं वो बयान करते हुए नहीं फिरते, उसको बयान करना, क्योंकि अच्छे ख्वाब को बयान करने से मना किया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीम है कि बुरा ख्वाब देखो तो किसी से ना बयान करो, और अच्छा ख्वाब देखो तब भी उसको ना बयान करो, सिर्फ उस शख्स से बयान करो जो तुम्हारा जिगरी दोस्त हो या कोई ताबीर का सही जानने वाला हो, उससे बयान करो, सबसे नहीं बयान करना चाहिए। तो जो लोग रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सही माने में देखते हैं वो इसको अपने लिए खुशखबरी समझते हैं और उसको बयान नहीं करते, और जो लोग एडवर्टाइज करते हैं उसमें दाल में काला काला, उनके दाल में काला काला है जो लोग बयान करते हुए। जैसे भी ये कोरोना वायरस के सिलसिले में कई एक ख्वाब आए कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, सूर्य का सूर्य माउन पढ़ो, ये तस्बीह इतनी 300 मरतबा 13 मरतबा पढ़ो, ये ऐसा करो, ये सब जो है कोई हुज्जत और दलील नहीं। ऐसे लोग ख्वाब असलाफ ख्वाब बयान नहीं करते थे, असलाफ साहबा ताबईन जब इस तरह का ख्वाब देखते थे तो उसको छिपाते थे, उसको बयान नहीं करते थे, तो बयान नहीं करते। तीसरी चीज यहाँ ये वाजे रहना चाहिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस शक्ल में देखा, ये वाजे होना चाहिए किस शक्ल में देखा। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया उसको मालूम है, उससे पूछा जाएगा किस शक्ल में देखा, अगर वो कहता है कि मैंने नबी को देखा आपके तमाम बाल सफेद थे, हमने कहे हम कहेंगे भाई आपने नबी को नहीं देखा, बिज़ाता अशर बाल आपके सिर्फ सफेद थे बाकी तमाम बाल काले थे। जो कोई कहता है कि हमने देखे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काले थे, हम कहेंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काले नहीं थे, आपने नबी को नहीं देखा। तो इस तरीके से जो है उसका इम्तिहान लिया जाएगा, ये नहीं जो बयान कर दे। आज क्या मामला हो गया? आज मामला ये है कि बुखारी की सही हदीस पेश करो, सही मुस्लिम की सही हदीस उसे पाक से सल्लम की पेश करो, तब उसको तो ये कह देते हैं भाई ये हमारी हदीस नहीं है, ये दूसरों की है, या उस पर तवज्जो नहीं होती हदीस मानते हुए भी। लेकिन अगर कोई कह दे आकर के मैंने रसूलुल्लाह को ख्वाब में देखा है तो लोग झूमने लगते, भाई बुखारी मुस्लिम की हदीस ऑथेंटिक है या इसका ख्वाब ऑथेंटिक, जिसके बारे में कोई शक नहीं, उम्मत का इजमा है कि हदीसें सही हैं, उसको पढ़ने के बाद तो कोई असर हम पर ना हो, और एक शख्स जिसके बारे में नहीं जानते ये झूठ बोल रहा है या सच बोल रहा है और वो ख्वाब बयान कर दे तो उसको हम पाओ ये तो पहुंची हुई हस्ती है भाई, ये गलत तस्वीर जो आज पाया जाता है, इसकी तसहीह की जरूरत है। शेख, सवाल तो बहुत है लेकिन टॉपिक से मुतालिक नहीं है, मेरे पास एक टॉपिक से मुतालिक बहुत ही गरम सवाल है जो सोशल मीडिया पे बहुत चल रहा है कि सोशल मीडिया पर हेल्प करते हुए पोस्ट की हुई वीडियो और तस्वीरों के बारे में है कि सोशल मीडिया पर उभरते सवालात के जवाब चाहिए, क्या जरूरी है तस्वीर या वीडियो बनाना, क्या जरूरी है सोशल मीडिया पर अपलोड करना, तस्वीर निकालना क्यों जरूरी है यानी हेल्प की, क्या वाकई डोनर्स कोई सबूत मांगते हैं, क्या तस्वीर निकालना इंसल्टिंग है यानी हेल्प देते वक्त, क्या तस्वीर निकालना तकब्बुर है? जी देखिए, तस्वीर कशी हमें मालूम होना चाहिए कि ज़ीरूह अशिया की तस्वीर हराम है, ज़ीरूह अशिया के इंसान की हैवान की तस्वीर कशी ये हराम है, कुल्लु मुसव्विरिन फिन्नार, हर तस्वीर बनाने वाला जहन्नम में जाएगा, इन्ना अशद्दन्नास अज़ाबन यौमल क़ियामा अलमुसव्विरून, क़ियामत के दिन से ज्यादा अजाब तस्वीर बनाने वालों को। तो अव्वलन तो इस्लाम
इसकी इजाजत नहीं देता तस्वीर कशी की, किसी रूह इंसान की हैवान की हम तस्वीर बनाएं। और इसी तरह जहां ये तस्वीर होती है वहां फरिश्ते नहीं दाखिल होते, ला इदखुलुल मलाइकतु बैतन फीहि कल्बुन वला सूरा, फरिश्ते उस घर में दाखिल नहीं होते जिसमें कुत्ता या जिसमें तस्वीर हो। तो इस तरीके से सरीह बयानात हैं जो है सही बुखारी मुस्लिम की रवायात हैं। तो अवलन तो तस्वीर किसी हराम, दूसरी ये जो ताउन करके किसी का उसकी तस्वीर खींचना ये जो है गलत है, और उसको फिर सोशल मीडिया पर डालना, फेसबुक पर डालना, ये जो है इंसान की इज्जत नफ्स को ठेस पहुंचाना है, उसकी गैरत को ललकारना है। सब लोग इसको नहीं चाहते, कोई इसको नहीं पसंद करता कि आप उसको एक पैकेट चावल दें, एक बोरी आटा दें और फिर उसकी तस्वीर खींचे, 10 रियाल उसके हाथ में रखें फिर उसकी तस्वीर खींचे, ये बिल्कुल जो है गलत है, ये नहीं होना चाहिए। भाई अभी आपके सामने हदीस आई कि तसद्दक बिसद्दकतिन फाखफा हत्ता ला तअलम शिमालहु मा तुनफिकु यमीने, कि दाएं हाथ से देता है बाएं को इत्तला नहीं होती, छिपा कर देता कि रिया और नमूद ना पाए। देखा तो दो इसमें, एक तो रियाकारी आ जाती है और दूसरे दिखावे के साथ साथ वो लेने वाला है जो बेचारा मोहताज है उसकी हद के इज्जत होती है, उसकी हद के इज्जत होती है, उसकी इज्जत नफ्स को ठेस पहुंचता है, इसलिए इससे दूर रहना चाहिए। हाँ लोग कुछ कह सकते हैं कि भाई बाज इदारे या बाज अशखास वो जो सबूत मांगते हैं, तो उसके लिए मेरे भाई मुख्तलिफ तरीके हैं। आप गले की पैकेटें बनाइए, राशन की पैकेटें बनाइए, उनका उसका फोटो दे दीजिए, एक जगह रख करके उसका फोटो दे दीजिए उनको, ये दिया गया है। या अगर लेते हुए देते हुए अगर कोई लाजिम कहता है कि नहीं तस्वीर चाहिए, तो उसके चेहरे की तस्वीर गायब कीजिए, चेहरे की तस्वीर उसकी गायब कीजिए, बाकी लेते हुए देते हुए दिखाइए, तो ये तो तस्वीर के हुक्म में भी नहीं आएगा और ना ही उसकी हद की इज्जत होगी, इज्जत नफ्स को ठेस भी नहीं पहुंचेगी। जी शेख, यहाँ पे सवाल है कि क्या हम ज़कात यानी किस्तों में दे सकते हैं हर महीने, क्योंकि अगर एक साथ दें तो वो खर्चा कर दें किसी गरीब को, यानी इसको जानते हैं। उसके लिए मेरे भाइयों, जो कि ज़कात में ताखीर जायज़ नहीं है, तकदीम जायज़ है, तो आइंदा साल की ज़कात आप पूरे साल किस्तवार देते रहिए, ये नहीं कि अपनी ज़कात निकाल कर रख लीजिए फिर देते रहिए, आइंदा साल जो आपको ज़कात आने वाली है इस साल आप निकाल दीजिए या हर महीने निकालते रहिए जब देना हो, और उसका बाकायदा हिसाब रखिए, जो साल का इख्तिताम हो तो उस हिसाब में उसको मना कर लीजिए, ये बेहतरीन शक्ल है, क्योंकि ताखीर जायज़ नहीं है। ज़कात निकालने का मतलब है कि मुस्तहिक तक उसको पहुँचा दिया जाए, उसको रोक कर आप नहीं रख सकते अपने पास, जब तक मुस्तहिक को नहीं पहुँचता है उस वक्त तक ज़कात अदा नहीं होगी, इसलिए उसकी बेहतरीन शक्ल यह है तकदीम, कि वक्त से पहले आप दीजिए, वक्त से पहले किस्तवार देते रहिए और उसका बाकायदा हिसाब रखिए, और आइंदा जब ज़कात की अदायगी का वक्त आए तो उसको उसमें से मिना कर लीजिए। क्या बेनमाजी को ज़कात दे सकते हैं? बेनमाजी को ज़कात नहीं दी जा सकती, क्योंकि बेनमाजी सही राजे कौल के मुताबिक वो मुसलमान ही नहीं। बैन अल-अब्द वल-कुफ्र तर्कुस-सला الحد الذي بيننا وبينهم الصلاه فمن تركها فقد كفر, तो ज़कात नहीं दी सकती लेकिन सदकात और दूसरे ताउन किया जा सकता है। शेख, इसी से ताल्लुक सवाल है यूट्यूब पर शरीफ साहब का, कि आजकल लोग पैसे जो है मरकज में देते हैं और मरकज वाले जो है ना वो गरीब लोगों को खाना खिलाते हैं, तो क्या ऐसी सूरत में मरकज वालों को हम ज़कात के पैसे दे सकते हैं? नहीं, खाना तो इस तरह का नहीं खिलाना चाहिए, मरकज वाले को चाहिए कि हर फंड अलग अलग रखें, ज़कात का फंड, सदकात का फंड, हर फंड अलग अलग रखें, और ज़कात को मुस्तहिकीन ज़कात तक उसी तरह पहुंचाने की कोशिश, ताकि वो अपने हिसाब से अपनी ज़रूरियात की तकमील कर सके। भाई उनको सिर्फ खाने की ज़रूरत नहीं होती, बहुत सी ज़रूरतें, तो ज़कात उन तक पहुंचाना मरकज का काम है, मरकज को दिया किसी ने ज़कात तो ज़कात में तसर्रुफ के बजाय ज़कात मुस्तहिकीन तक पहुंचा दी उनके घर को, और फिर वो अपना हिसाब से उसमें तसर्रुफ करेंगे।
बहुत सी जरूरियात होती हैं उनकी। हाँ, जो आम सदकात हैं, आप सदकात को जो है आप खाना खिलाएं, पानी पिलाएं, कपड़ा दे दें, तकसीम करें, जो चाहे तकसीम करें। इजहार भाई, आपका सवाल था, आपका हाथ उठा हुआ था। मुसीबत ये है मरकज वालों के सिलसिले में आम रिपोर्टें हैं जो आ रही हैं कि लोग बाकी रखते हैं साल साल, दो दो साल तक जकात उनके पास पड़ी रहती है और उसी में से दूसरी जरूरियात की भी लोग तकमील करते हैं। मोहसिन साहब को भी तनख्वाह उसी में से देंगे, इमाम साहब को भी उसी जकात में से तनख्वाह देंगे, ये तमाम चीजें करते हैं लोग, जो है ये गलत है। अच्छा शेख साहब, वो ईद ईद नमाज पे जो आपने कहा था, तो वो जो है वो घर पे हम जमात करके पढ़ें या सब अलग-अलग पढ़ें? आप जमात के साथ पढ़ सकते हैं, जमात के साथ पढ़िए, दो रकात पढ़नी है आप, जब मजबूरी है ईदगाह नहीं जा सकते तो घर में जमात के साथ पढ़िए बीवी बच्चों को लेकर। नईम खलफे साहब, आपका सवाल। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे खैर है? इंशाल्लाह अल्लाह का फजल करम, अल्लाह आपकी हिफाजत करे, हम सब की हिफाजत करे अल्लाह। जी आमीन। जी शेख, एक ज़कात के बारे में एक सवाल था। एक ज़मीन दी हुई है और उस ज़मीन की कुछ रकम अदा हो चुकी है और कुछ रकम अभी बाकी है, मतलब ज़मीन के ऊपर अब तक कब्जा नहीं हुआ है, तो उस सूरत में ज़कात कैसी दी जाए? क्योंकि वो ज़मीन जो है उसका ज़कात नहीं, उसका अभी बय मुकम्मल नहीं हुई है और आपके जो है तसर्रुफ में वो माल नहीं आया, अभी कामिल मिल्कियत आपकी उस पर साबित नहीं हुई है, आप उसके अंदर तसर्रुफ नहीं कर सकते, इसलिए उस पर ज़कात नहीं है। जब वो आपकी मुकम्मल मिल्कियत में आ जाए तब आप पर ज़कात। जी शेख, जो जो पैसे दिए हुए हैं उसको, तो पैसा तो दे दिया, उसकी कीमत जो हिस्सा दे दिया, उस पर भी ज़कात नहीं आप पर। जज़ाकअल्लाह खैर शेख। शेख, यहाँ सवाल है कि नया बच्चा जब पैदा होता है तो बाल कितने दिन में काटने चाहिए? सातवें दिन नया बच्चा पैदा हो तो अल्लाह के नबी सल्लम ने जो तहदीद की है सातवें दिन की, सातवें दिन उसका बाल साफ होना चाहिए, सातवें दिन उसका अकीका होना चाहिए। योमा साबिह ही का मतलब लफ्ज है हदीस में। देखिए, क्या ये सही दलील से साबित है, कोई हदीस है कि जन्नत माँ के कदमों के नीचे और बाप के जरिए है? माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, माँ के कदमों के नीचे वाली रवायत सही नहीं। फाइनल जन्नत इंद कदमैहा का लफ्ज है रवायत के अंदर, इंद कदमैहा, तहत कदमैहा का लफ्ज सही नहीं है। और इसी तरह से अलवालिद औसत अबवाबिल जन्ना जो कहा गया, तो वालिद से मुराद माँ बाप दोनों हैं, सिर्फ जो है बाप नहीं है। वालिद का लफ्ज़ जो है अरबी ज़ुबान में दोनों के लिए इस्तेमाल होता है, बाप के लिए भी माँ के लिए भी। शेख, वो जो सात दिन का जो सवाल था बच्चे का, वो एक्चुअली उसमें एक आगे सवाल ये है कि आजकल कोरोना की वजह से दुकानें बंद है हजाम की, भाई खुद हजाम बन जाइए, खुद साफ कीजिए ना, क्या लगता है ये हमेशा दूसरों पर का दस्ते निगर रहे, कहेंगे अकीका कैसे करें, हम ज़बह ही नहीं कर सकते, ये सब काम खुद करने की कोशिश करनी चाहिए इंसान को, अपने बच्चों का बाल खुद साफ कीजिए। शेख, टोपी में आजकल तो मशीनें हैं, आजकल तो मशीनें हैं, आसानी से साफ हो सकता है। टोपी तो मैं पहन के आया हूँ लेकिन खुद ने ही निकाल लिया मशीन से। हाँ वही तो, हमारे घर में जितने बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह अब तक पैदा हुए हैं, नवासे नवासियां, पोते पोतियां, सबका बाल मैंने साफ किया। मैं कभी मैं हजाम के पास नहीं जाता हूं बच्चों के लिए। तो जरूरी नहीं है कि वस्त्र फिरा रहा है, यानी मशीन ब्लेड के जरिए आप ब्लेड साफ कर दीजिए। नहीं नहीं, यानी मशीन से हो तो चल जाएगा, अब मशीन से जीरो पॉइंट हो जाए तो खत्म हो जाएगा। ठीक है, सवाल है किन अशिया पर ज़कात वाजिब है? किन अशिया पर? आपको सवाल किया करने वाले यूनुस ज़ुल्फ़िकार परकार है। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू या शेख, किन अशिया पर ज़कात वाजिब है? देखिए, ज़कात वाजिब है सोने पे, चांदी पे, नकदी जो है वो नकदी पर ज़कात वाजिब, नकदी पर, चाहे वो रुपए की शक्ल में हो
या रियाल की शक्ल में हो या डॉलर की शक्ल में हो या सोने की शक्ल में हो या चांदी की शक्ल, ये जब निसाब को पहुंच जाए तो उसका 2.5% ज़कात। इसी तरह ज़कात है गल्ले जात पे, गल्ला निसाब को पहुंचता है तो उस पर उश्र और निस्से उश्र है। इसी तरह ज़कात है जानवरों पर, बकरियों पर और गायों पर और ऊँटों पर, वो निसाब को पहुँचें तो उन पर ज़कात मुकर्रर है। इसके अलावा चीज़ें जो हैं अगर वो तिजारत के लिए हैं तो उस पर ज़कात, जैसे ज़मीन है, प्लाट है, मकान है, दुकानें हैं, तो अगर वो तिजारत के लिए आप ख़रीदते और बेचते हैं तो वो माले तिजारत है और उसमें ज़कात। अगर वो माले तिजारत नहीं है, किराए पर चल रहा है, तो उसकी आमदनी पर ज़कात, उसकी मालियत पर ज़कात नहीं। मकान है, आप किराए पर दिए हुए हैं तो उसकी मालियत पर ज़कात नहीं है, उसकी आमदनी पर ज़कात है। दुकान किराए पर दिए हुए हैं, उसकी आमदनी जो किराया आ रहा है, अब वो बच जाता है और निसाब को पहुंचता है तो वही पैसे वाला और नकदी वाला जो ज़कात का हुक्म है वही उस पर लागू होगा। अगर आप खर्च हो जाता है, कुछ नहीं बचता, बचत नहीं होती है, तो उस पर ज़कात नहीं। इसे रिहाइश की चीज़ें हैं, इस्तेमाल की अपनी ज़ाती चीज़ें हैं, रिहायशी मकान है, रिहायशी जो है अपनी ज़ाती गाड़ी है, उस पर नहीं। इसी तरह जो आलात कारोबार के हैं, जैसे आपकी गाड़ियां चल रही हैं, आपका प्रेस कायम है, आपकी ट्रेनें चल रही हैं, आपका हवाई जहाज चल रहा है, तो उसकी आमदनी पर ज़कात है, उन अशिया की जो है कीमत पर ज़कात नहीं, ट्रेनों पर ज़कात नहीं, गाड़ियों पर ज़कात नहीं, उससे जो आमदनी आपको आ रही है उस पर ज़कात। तो ये होना चाहिए तिजारत और अदम तिजारत में। इसी तरीके से हीरे जवाहरात मोतियाँ आपके पास हैं, अकीक है, उस पर ज़कात ही नहीं है जब तक कि वो तिजारत के लिए ना। नईम खलफे भाई सऊदी से आपका सवाल। शेख सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह जी। शेख एक सवाल थोड़ा तवील है क्योंकि उसकी वजूहात उसको जानना जरूरी है। तो सवाल ये था कि हमने जमीन कुछ खरीदी है, उसके कई वजूहात हैं, जैसा कि अगर हम लोग अगर कुछ पैसा हमारे पास जमा है, अगर उसको बैंक में रखेंगे तो उसका इंटरेस्ट आता है, तो सूद से बचने के लिए वही पैसा हम लोग कोई ज़मीन खरीदने के लिए इस्तेमाल किए। और दूसरा उसकी वजूहात ये है कि अगर प्लान ऐसा है कि अगर शायद फ्यूचर में कभी उस ज़मीन पर कुछ बिल्डिंग बनाए और उसमें कुछ किराए पे दे, कुछ अपने लिए रखे और कुछ बेचे, और कुछ ज़मीन जो है ज़रूरत पड़ने पर कभी मुस्तकबिल में बेचनी पड़े, ये भी एक उसकी वजूहात है। तो उस सूरत में ज़कात का क्या ये हो? देखिए, मैंने बताया कि जो है गैर मनकूला जो जायदाद है, मकान है, प्लाट है, ज़मीन है, दुकान है, इसकी अगर तिजारत के लिए आप ख़रीदो फरोख्त कर रहे हैं कि अभी ख़रीद लेते हैं फिर फ़ायदा होगा बेचेंगे, जैसे लोग जो प्रॉपर्टी डीलर होते हैं जो प्रॉपर्टी ख़रीदते बेचते हैं, अगर तिजारत की नीयत से ख़रीदा है तो हर साल उसकी मालियत पर आपको मौजूदा रेट पर उसको ज़कात देनी होगी। लेकिन अगर इस नीयत मुतय्यन नहीं है, मुस्तकबल में किसी काम में ले आएंगे, ज़रूरत पड़ी तो बेच भी सकते हैं, ज़रूरत पड़ी तो जो है नहीं तो उसको मकान भी बना सकते हैं या उसको किराए पर भी दे सकते हैं। अगर नीयत मुतय्यन नहीं, बेचने की नीयत, तिजारत की नीयत नहीं है तो फिर उस पर ज़कात नहीं है। ऐसी सूरत में उसकी जो आमदनी होगी उस पर ज़कात होगी, या जब उसको बेच देंगे, बेचने के बाद जो पैसा मिलेगा वो पैसा अगर निसाब को पहुँचता है, साल गुजर जाता है आपके पास, तो उस पर ज़कात। जी शेख, जो यही है कि अभी तो नियत, यहाँ आपने जो बताया नियत मुतय्यन नहीं है, यहाँ पे नियत मुतय्यन नहीं, मुस्तकबल में किसी भी काम में ला सकते हैं। जी जी, उसमें एक नियत ये भी है शेख की, जी शेख उसमें, जी जजाकअल्लाह खैर शेख, उसमें एक नियत ये भी है कि हो सकता है कंस्ट्रक्शन करेंगे लेकिन कब करेंगे वो भी पता नहीं है, 10 साल या 5 साल अभी। हाँ नहीं, तो यही मतलब है, जब उसकी नियत वाजे नहीं है, मुतय्यन तिजारत की नीयत नहीं है, तो फिर उस पे ज़कात नहीं। जज़ाकअल्लाह खैर, शुक्रिया जी। अहमद भाई आपका हाथ उठा है, सवाल पूछो। जी शेख साहब, पहले एक सवाल किया था कि
बेनमाजी को ज़कात दे सकते, उसका जवाब आपने दे दिया नहीं दे सकते बोल के। एक तो अभी मुश्किल ये आती है कि भाई नमाजी आदमी, ये तो गरीब को पकड़ना है, तो ज्यादातर गरीब लोग नमाज नहीं पढ़ते हैं, वो देखा गया हमारे इंडिया में स्पेशली। तो ये बेनमाजी उनको पहले नमाज पढ़ने से कहिए भाई हम आपका ताउन करने के लिए तैयार हैं, आपकी मदद करेंगे, लेकिन आप नमाज पढ़िए। एक बहाना, एक उनको नमाजी बनाने का एक बेहतरीन जरिया कि भाई नमाज शुरू करो, तुम्हारा ताउन होगा, हर साल तुम्हारा ताउन करेंगे। दूसरा सवाल ये है कि जैसे कि कोई फ्लैट हम लोग लिए हैं, जैसे कि आजकल क्या है ना, बिल्डिंग बनना जब शुरू होती है तो फ्लैट की बुकिंग हो जाती है। तो मसलन समझिए कि 10 लाख का फ्लैट है, 5 लाख आपने पेमेंट कर दिए है, ठीक है, अभी आपको फ्लैट का पोजीशन मिला नहीं है। तो इसमें दो सूरतें हो सकती हैं कि भाई फ्लैट का रजिस्ट्रेशन हो गया है आपके नाम पे, ठीक है, लेकिन फ्लैट का पोजीशन नहीं मिला है, या दूसरी हालत ये हो सकती है कि फ्लैट का रजिस्ट्रेशन भी नहीं हुआ है और आपको पोजीशन भी नहीं मिला है। तो जकात क्या हिसाब से दिया, जो एडवांस आपने पेमेंट किए है 5 लाख का, उस पर जकात होगी क्या नहीं नहीं, होगी? जब तक आपको वो चीज जो खरीद रहे हैं वो मिल आपकी मिल्कियत उस पर जब तक साबित नहीं हो जाती, आपकी तहवील में नहीं दे दिया जाता है, आपको तसर्रुफ का अख्तियार नहीं मिलता है, उस वक्त तक बे मुकम्मल नहीं हुई है, इसलिए उस पर आप जकात आप पर नहीं आयद हो, क्योंकि तसर्रुफ का आपको अख्तियार नहीं है उसमें। अगर क्या तसर्रुफ का आपको रजिस्ट्रेशन, अख्तियार है तो आप उसको बेच सकते हैं, आप उसमें तसर्रुफ कर सकते हैं, तो फिर वो आपका माल है, आपको जकात देनी होगी अच्छा अगर तिजारत के जजाकल्ला, लिए। ठीक है जजाकल्ला। आखिरी सवाल ले लेंगे आज खालिद भाई का, हाथ उठा हुआ है खालिद भाई, सवाल पूछिए आप। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू शेख। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का टॉपिक तो ऐसा लग रहा है कि ज़कात ही चल रहा है, तो उसी के सिलसिले में मैं थोड़ा सा एक दो दो पॉइंट मेरे पूछने हैं क्लियरिटी करने के लिए, कि जो ज़कात का जो किसी को अगर हम कर्ज़ा देते हैं तो क्या वो कर्ज़े के ऊपर ज़कात है, पहला सवाल ये। और आप ज़रा थोड़ा सा जो है जो निसाब का जो वैल्यू है, कैश के ऊपर निसाब की जो वैल्यू है वो कितनी होती है? देखिए, कर्ज जो आप देते हैं उसकी दो शक्लें हैं, उसके मिलने की उम्मीद है या मिलने की उम्मीद नहीं। मिलने की उम्मीद का मतलब ये होता है कि साहिब इस्तेदात है और आपको वो ज़कात वापस कर देगा, इतनी पोजीशन है उसकी, टाल मटोल नहीं करने वाला है, समझे। और ना मिलने की उम्मीद का मतलब है कि वो फकीर है, मोहताज है, उसके पास इस्तेदात ही नहीं है कर्ज वापस करने की, या वो साहिब इस्तेदात है लेकिन टाल मटोल करने वाला है, आज ले लेना कल ले लेना और लटकाए हुए नहीं दे। तो अगर मिलने की उम्मीद है तो उस पर हर साल आपको ज़कात देनी होगी, और अगर मिलने की उम्मीद नहीं है तो उस पर ज़कात नहीं है। ऐसी रकम जब वापस मिल जाए बाई चांस तो फिर 1 साल की ज़कात उसकी देनी होगी, सिर्फ 1 साल की। और कर्ज देते हुए मेरे भाई यहाँ एक चीज़ और याद रखें, मुद्दत मुतय्यन होनी चाहिए, कितने दिन पर वापसी होगी उसकी तहरीर होनी चाहिए, तहरीर लिखें और ये मुतय्यन करें कब वापस करेगा। हम लोग जो है इस चीजों को नजरअंदाज करते हैं, जिसकी वजह से बहुत से लोगों के कर्ज डूब जाता है और आजकल आजकल में लटका दे। मुद्दत मुतय्यन होनी चाहिए, 1 साल में देगा, 2 साल में देगा, किस वक्त देगा, ये मुतय्यन कर लेना चाहिए पहले। और इसी मुतय्यन न करने की वजह से आपस में नाचाकी, दुश्मनी, बदगुमानियां पैदा हो जाती। जी शेख, दूसरा सवाल निसाब के निसाब का डेफिनेशन क्या है और कैश के हाँ, ऊपर कितना निसाब होना चाहिए? निसाब जो है, देखिए निसाब सोने और चांदी का जो निसाब है वही निसाब नकदी का भी है, रुपए और पैसे का, रुपए पैसे का भी वही निसाब है जो सोने और चांदी का निसाब है। आपके पास इतना पैसा है कि जिससे आप 85 ग्राम सोना खरीद सकते हैं तो आप पैसे में साहिबे निसाब हैं। या उलमा कहते हैं चांदी का भी एतबार किया जाएगा कि चांदी जो है 52.5 तोला चांदी जितने से खरीद सकते हैं
इतना पैसा है तो वो साहिब निसाब है, उसमें 2.5% आपको देना हो। लेकिन आजकल चांदी की जो है बिल्कुल खत्म हो चुकी है। 2.5% निसाब की ऊपर वाले अमाउंट पे या पूरे नहीं, टोटल नहीं, अमाउंट जितना पे? है जितना है, निसाब से कम है तो जकात नहीं, निसाब को पहुंच गया या उससे ज्यादा हो गया तो पूरे पर 2.5%, पूरे का 2.5% देना। जज़ाकअल्लाह खैर। शेख इधर एक सवाल है, मैं वैसे माइंड वाइंड अप करने वाला था लेकिन उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि प्लीज ये एक लास्ट सवाल ले लो। अगर अंडर कंस्ट्रक्शन फ्लैट है, 10 साल पहले इन्वेस्ट किया था लेकिन अभी तक वो फ्लैट मिला नहीं है, 10 साल से पैसे दिए हुए हैं, क्या उस पे जकात है? नहीं, हर साल जकात नहीं है, उस पे जकात नहीं है क्योंकि अभी तक वो बै है ना, तिजारत है, खरीद रहा है लेकिन अभी तक बै मुकम्मल उसकी नहीं, पैसा दिया है लेकिन वो वापस माल उसको मिल नहीं रहा है, उसका पैसा फंसा हुआ है और वो पैसा मिलता भी है कि नहीं मिलता है? जी ये वही मिलती भी है कि नहीं मिलती है? उस रकम के अंदर वो तसर्रुफ कर नहीं कर पाता है, कर सकता है? जज़ाकअल्लाह खैर शेख, वक्त तो बहुत हो गया है, 10:23 हो गए, 23 मिनट ज्यादा हो गए, सवाल अभी भी हमारे पास बहुत है, अल्लाह ताला आपको ये तौफीक दे इंशाल्लाह। बहुत सारे सवाल है लेकिन हम माजरत चाहेंगे, हम ऑलरेडी 23 मिनट आगे बढ़ चुके हैं, इसलिए आप ऐसे समझे कि आप प्लेन पकड़ने जा रहे हैं, प्लेन में बैठ गए, प्लेन उड़ने वाला है, तब आप कोई सवाल नहीं पूछते बाहर जाके पुलिस इमिग्रेशन से। बहरहाल ऐसी है ये भी कि हमको वक्त की पाबंदी करना है ताकि हर एक की अपनी कोई कमिटमेंट होती है। हम मदीना में रहते हैं, आपके इस दर्स के लिए हम अपनी नमाज को ताखिर कर रहे हैं क्योंकि मस्जिद नहीं जा रहे, ऐसे बहुत सारे लोग होंगे खलफे थे वो यम्बू में रहते हैं, है ना, नईम या नदीम कौन थे? नहीं, तो ये तो नमाज पढ़ के आए होंगे ना, ये तो होस्ट नहीं है ना, कोई चीज की जरूरत नहीं करने की। जज़ाकुमुल्लाह खैर शेख, अल्लाह ताला जज़ाक खैर दे, अल्लाह तबारक तआला हम सबको इखलास अता फरमाए और छोटी मोटी जो कोशिश हो रही है अल्लाह आप लोगों के हक में वो कबूल फरमाए और इस सिलसिले को जो है बाईस बरकत बनाए। शेख यहाँ पे सवाल ये था कि क्या आपका जुम्मा का खुतबा खुतबे का तर्जुमा हो सकता है, क्या पॉसिबल है, किसी ने पूछा है। आजकल खुतबा ही नहीं तो तर्जुमा कहाँ से हो? वो बोल रहे थे कि जुम्मे के दिन बोले 1 बजे, जुम्मे के दिन प्रोग्राम हो सकता है लेकिन आप कहेंगे तर्जुमा तो खुतबा ही नदारद है तो तर्जुमा कहाँ से होगा? जी और ये है कि जुमा के दिन अगर आप लोग करना चाहते हैं तो मैं हाजिर हूँ जी। ये और ये है कि इंशाल्लाह अगले हफ्ते इंशाल्लाह हम लोग रमजान पे टॉपिक लेंगे तो उसमें जकात के काफी क्वेश्चंस आएंगे और चाहिए तो रमजान से पहले 1 या 2 सेशन सिर्फ सवालात का रखें क्योंकि सवालात बहुत हैं लोगों के। ठीक है, जैसे आप अपनी सहूलत से, हमारे पास वक्त ही वक्त है, जब कहेंगे हाजिर। جزاكم الله خيرا شيخ صاحب، جزاكم الله خيرا كثيرا، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.